الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ عزیزان محترم، جنہیں بھی بغض ہے تطہیر کے گھرانے سے، وہ پاک جتنے بھی ہوں پھر بھی پلید رہتے ہیں۔ جب آیا ماہ محرم یہ کھل گیا سب پر، ہمارے ملک میں کتنے ہی یزید رہتے ہیں۔ یہ محرم کا مہینہ یہ ایسا ہے، یقین جانے کتنا ہی بندہ کہے میں اہل بیت کے ساتھ پیار کرتا ہوں، اور وہ قسمیں دے اور وہ کتابیں لکھے اور موٹی موٹی کتابیں حب اہل بیت پر لکھے اور درس بڑے بڑے جاڑے، لیکن اخیر آ کے نا اس کو جیسے جیسے آپ چیک کرتے جائیں گے، اس کے اندر جو بغض اہل بیت کا کینسر ہے نا، وہ اخیر پتہ ہی چل جاتا ہے۔ اور کینسر آپ کو پتہ، جب پوری طرح پھیل جائے تب بھی ظاہر ہوتا ہے، جلدی ظاہر کینسر بھی کوئی نہیں ہوتا۔ تو یہ کینسر جو ہے نا، یہ جگہ جگہ پھیل گیا۔ مجھے ایک نوجوان لڑکے نے یہ ایک خطبہ جمعۃ المبارک بھیجا ہے 2024 کا، اس کا نمبر ہے 270۔ یہ حافظ زبیر بن خالد جو ہے نا مرجالوی، اس نے 12 محرم الحرام 1446 ہجری 19 جولائی 2024 کے لیے تیار کیا، اور زیر اہتمام اطبیان اسلامک سینٹر لاہور پاکستان، اور سلسلہ ممبر اللجنۃ العلمیہ، یہ وہی گروپ ہے سارا، یہ احسان لائی ظہیر والا۔ اس سے بھیجا، اس نے کہا استاد جی یہ وہ خطبے تیار کرتا ہے، اور پورے لاہور میں جہاں جہاں اہل حدیث موجود ہوتے ہیں ان کو یہ بنا بنایا تیار شدہ خطبہ ان کے حوالے کر دیتے ہیں، تاکہ وہ اس جمعے کے خطبے کو لوگوں کو سنائیں۔ اب مولوی تو ایسے آپ کے پورے ملک میں ممبروں پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ یقین جانے ان کو عربی بھی آتی ہے، حافظ بھی ہیں، قرات والے بھی ہیں، داڑیاں رکھی ہیں، فاضل مدینہ یونیورسٹی، ام القرآن یونیورسٹی، جامعہ سلفیہ اور ساری جگہوں پر یہ سارے لوگ موجود ہیں، یہ نہیں کہ وہ ان پڑھ ہیں، پر وہ سست کاہل اور لکیر کے فقیر، اور چیک ہی نہیں کرتے کہ آیا جس مسلک سے ہم نے پڑھا ہے بچپن سے، اور جنہوں نے ہمیں ڈولے شاہ کے چوہے بنا دیا ہے، بجائے کہ ہم صحیح تحقیق کریں، ہم اٹھ کر کوئی اپنے جمعہ کے خطبے کی تیاری کریں۔ وہ چاہتے ہیں، یہ بڑے بڑے نامی گرامی لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جمعے کا خطبہ ہمیں بنا بنایا تیار شدہ مل جائے، اور ہم جا کے بک بک کرائیں، جو عوام کو ہو سنا دیں۔ یہ جمعے کا خطبہ تیار کرنا آسان کام نہیں ہے۔ بڑے بڑے یہاں وہ خطیب ہو گئے لوگ کہ جو مولانا اسحاق صاحب سے جمعے سے پہلے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے، تو میں خود ہی کرواتا تھا کہ جمعے کا خطبہ وہ تیار کرتے تھے، جمعے کا خطبہ بھی ان کو تیار کرنا نہیں آتا تھا کہ ہم نے کن کتابوں کو سامنے رکھنا ہے۔ اللہ کا فضل ہے، میں جمعے کا خطبہ چوری نہیں کرتا، میں جمعے کا خطبہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ سے دعا مانگ کے، پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کر کے بیٹھ کے، تو میں وہ اللہ تعالیٰ سے کہتا ہوں کہ یا اللہ تو بتا میں نے ان لوگوں کو کیا کہنا ہے، اور وقت کی ضرورت کیا ہے، اگر تو میرے دل میں ڈال دے گا میں جمعہ پڑھا دوں گا، اگر تو نہیں ڈالے گا تو میں جمعہ، کیونکہ اس جمعے سے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میری کوئی روٹی روزی نہیں وابستہ۔ یہ ابھی ایک نوجوان کا مجھے میسج آیا، اس نے کہا کہ پورے میں نے دو چار پوسٹنگ اہل بیت کی لگائیں تو میرے اپنے اہل حدیث میرے خلاف ہو گئے، اور میں امام مسجد ہوں، اور اب میری کمیٹی میرے بارے میں فیصلہ کر رہی ہے کہ ان کو کب نکالنا ہے، تو میں کافی دنوں سے اس سوچ میں پڑا ہوا ہوں کہ میں نے اب روٹی کہاں سے کھانی ہے یار، ہمارا تو رزق ہی روزی روٹی کا جو اسلام کا وہ جمعے سے جڑا ہوا ہے، اور ہم یہاں خطیب ہیں اور امام ہیں، تو اب میں نے سوچ لیا کہ میں نے کوئی ہنر سیکھ لینا ہے۔ یہ رات ہی مجھے میسج آیا، ہنر سیکھ لینا ہے، میں نے یہ کام چھوڑ دینا کہ ہماری روزی روٹی جمعے کے خطبوں سے وابستہ ہے۔ یہ بھائی جان جس سے کرنا ہے نا دین کا کام، بالکل کسی مسجد میں جا کر نہ بیٹھے، آزاد آدمی کو چاہیے چاہے وہ بالکل ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے جمعہ پڑھا دیا کرے، پر اپنی زبان کے معاملے میں آزاد ہونا چاہیے اسے، وہ تحقیق کرے، اور یہ جتنے بھی لوگ ہیں چاہے اس کا ایک آدمی بھی جمعہ سننے والا نہ رہے، اور اس پہ جب کوئی نہ رہے تو الحمدللہ اللہ کی بارگاہ میں شکرانے کے طور پر وہ سر چکائے، اور موقع ملے تو عمرہ اور حج کر کے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے سارے ہی بندے دوڑا دیے ہیں، اور میں تجھے ایک وحدہ لا شریک کو راضی کر لیا ہے،
तौहीद तो यह है कि खुदा माशर में यह कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए है, सारी दुनिया से मैं खफा इसलिए हूं कि मेरा अल्लाह की तौहीद बच जाए। अगर ये किसी आलिम पर वक्त आ जाए, उसे कोई ना माने, उसके पीछे कोई नमाज पढ़ने को तैयार ना हो, उसे गालियां दे, तो शुक्र का कलमा अदा करना चाहिए। मेरा एक क्लिप चढ़ा तो किसी ने उसके ऊपर लिखा है कुत्ते का बच्चा, बेहमदिल्ला बेहमदिल्ला बेहमदिल्ला, शुक्र है या अल्लाह तेरी राह में मुझे गालियां सुननी पड़ी, ये तेरे नबी को गालियां पड़ा करती थी हैं जी, और लोग उनको गालियां देते थे, और किसी ने और कई हरामजादा लिखा, किसी ने कुछ लिखा, किसी ने कुछ लिखा, बे अल्लाह का शुक्र है पढ़कर। ये कमेंट्स जब आने शुरू हुए तो मैंने शुक्र अदा किया कि मैं अभी राह हक पे हूँ। काशिफ भाई को अल्लाह जजा दे, अल्लाह आपकी उम्र अंदराज करे, भाई तेरे कहने से होनी कोई नहीं, ना तेरे कहने से जजाई मिलनी है, तो करते रहें आप जजा की दुआएं। आलिम की निगाह इस बात पर होती है कि वो कब उसको लोग बुरा कहना शुरू कर दें। मौलाना मौदूदी ने जब अपनी तहरीक उठाई ना शुरू में तो बड़ी तहसीन हुई, उलमा ने कहा बड़ा काम कर रहा है ये मौदूदी, तो मौलाना मौदूदी को फिर कुछ ही मुद्दत के बाद अपने काम की पादाश में गालियां मिलनी शुरू हुई और खत आने शुरू हो गए धमकी के, तो मौलाना ने फिर तर्जमान में ये मज़मून लिखा कि अल्लाह का शुक्र है मैंने जो पढ़ी थी तहरीक अम्बिया की और बुजुर्गों की और नेकोकार लोगों की और सच्चों की, उसके अंदर तो तारीख में आता है कि उनको फांसियां, जेलें, सजाएं, गालियां, धमकियां, जहर के प्याले पेश किए गए हैं, मुझे किस वजह से लोग इतना सरा रहे हैं। तो जब मैंने और मजीद हक का आवाजा बुलंद किया तफसील के साथ, हक करे ना इजमाल के साथ, डिटेल के साथ ना बयान करें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मजमा सारा कहेगा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ते विच एक वाद करके कहो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, थल्ले याद करो ना भी पढ़ ला, तू भी मौलवी जे तू कलमा पढ़िया, हाँ जी वो याद कराते हैं, पर जब होती ला इलाहा इल्लल्लाह की तफसील तो क्यामत आ जाती, उस वक्त क्यामत आ जाती, जब ला पे बयान शुरू होता है ना तो क्यामत हो जाती दुनिया के अंदर के ला किस किस को कहना है। अपने आप को ही ला नहीं कहा जाता, अपनी ख्वाहिशात को और अपने नफ्स को ला नहीं कहा जाता, और अपने बहन भाइयों को ला नहीं कहा, बरादरियां तो बड़ी दूर की बात है भाईजान, कौम और दुनिया तो सारी एंड पे आनी है, कौम और दुनिया तक तो आपने पहुंचना ही, जब तक आपने हलाल हो जाना है और ज़िबा हो जाना है, दुनिया ने तो आपको छोड़ना ही नहीं। ला की कीमत जिस आज जब जो सारे नबियों ने अदा की है, ये ला जब बंदा हकीकी मानों में इस पर अमल करता है ना और ला की तलवार उठा लेता है, तो उसके बाद बंदे के लिए बर्बादी शुरू हो जाती। तो मेरे अजीजों ये जितना भी है ना, जब आया आया माहे मुहर्रम, ये खुल गया सब पर कि हमारे मुल्क में अब कितने यजीद रहते हैं, ये मुहर्रम के महीने में यजीदों का पता चल जाना है, गवर्नमेंट को अब ये छुट्टियां करती है ना सारी गवर्नमेंटें मुहर्रम की, इनको ही पता चल जाए ना भी दरअसल ये मुहर्रम की छुट्टी हमारे खिलाफ एक बर्बादी ले आएगी, तो ये वल्ला ये आपकी छुट्टी बंद कर दे। ये जाकरों को पता चल जाए ना कि ये मुहर्रम की जो छुट्टी है, इनकी हकीकत पता चल जाए कि उस वक्त भी यजीद के हाशिया नशीन जितने थे उसने भी जाकर बन, जाकिरी ने यजीद भी थे उस जमाने में, इसलिए वो उस जमाने में मौलवी उसके पास थे, शयूखुल हदीस थे, ठीक है ना, वो सारे के सारे शयूखुल हदीस कम थे, शयूखुल खबीस ज्यादा थे वो, है जी, शेख खबीस, शेख हदीस होता है कि शेख खबीस होता है, ये शेख खबीस होते हैं जो अब वो बादशाहों के हाशिया नशीन बन जाते हैं और फिर उनके हक में फतवे देते हैं और उनको आयतों और कुरानों से कुरान से मुतमिन करते हैं कि आप हक पर हैं अमीर और ये सारे बातल है। तो फिर वो सारे सारे जितने हैं वो 18,000 जो आलम आहा अगे हुसैन दे मरदे हूं, ये 18,000 आलमों को पता उस वक्त अगर दीन इलम में होता किताबों के अंदर, जेकर दीन इलम विच हुंदा ते सिर नेजियां क्यों चढ़ते हूं, वो जो अगर भाईजान ये इस वक्त सर नेजों पे क्यों चढ़े, अगर ये किताबों में यही होता कि ये सनद कमजोर है और ये सनद ज़ईफ है, इमाम हुसैन अगर यही करते रहते वहां पर बैठकर भी, ये मेरे नाने ने कोई नहीं हदीस कही, ये जाली है, हाज़ा हदीसुन ज़ईफुन जिद्दा है, इमाम हुसैन होते बैठ कर इमाम सदील मेरे जाल आप ही बयान करी जाते भी मेरे नाने ने कोई नहीं बयान किया, हदीस ज़ईफा का मजमुआ इमाम हुसैन के कहने से लग तैयार हो जाना था और ज़ईफा का मजमुआ इमाम हुसैन के लग हो जाना था, इल्मे रिजाल और बैठ जाते वहां कुरान मजीद की लुगत तैयार करते सारे लोगों के लिए बैठकर भी, कुरान मजीद की लुगत इसका माना ये है, ये सामिया यस्मा हुआ है, ये फलाने बाप से निकला है, ये सलासी मुजरद था, इसका मजीद ये हुआ, फिर रुबाई है, ये खमासी है, इस पर बहसें हो जाती, इसको मुनसरफ कहते हैं, गैर मुनसरफ कहते हैं, शुरू में कई लग जाए तो ये हो जाता है, अन बलन पर कहे अजन ई हरफे चार मोतबर नसर मुस्तकबिल कुन जुमला दाय मतजा,
है शेर याद कराते, मौलवी ग्रामर पढ़ाते तो हमें इस तरह शेर याद कराते, मन वमा महमा वयो है सुमा इजमामता ऐनमा इन्ना नो इसमें जाजमन मिर फेर रा, ये पढ़ाते हैं कि शुरू में ये हरफ लग जाए तो आगे पेश लगानी है, अगर ये लग जाए तो अगले हरफ को जबर देनी है, ये लग जाए लफ्ज तो फिर जेर आ जानी है, हरफे जा रहा बाओ ताओ काफो लामो वाओ मुंजो मुझ खुला रुबा हाशा मीन दाफी अन अला हता इला, मैंने भी याद की रट्टा लाया है मौलवी साहब जब होते थे मैं पढ़नी बड़ी मैं मौलवियों ने मतन याद की हुई, ये तो सिर्फ ग्रामर का मतन है, फिका का मतन लग याद किया हुआ है इन्होंने शेरों के अंदर, और वो पढ़ाते हैं इमाम हुसैन यही वह मदरसा जामियातुल हुसैनिया खोल लेते, मैं कहता मौजे लग जानी थी, लंबी सी एक दाढ़ी इमाम हुसैन की होनी थी, मैं इतनी फतूह आनी थी, इतना पैसा आना था इमाम हुसैन को, इल्मी काम करते यार ये किस काम को इमाम हुसैन, जेकर दीन इलम विच हुंदा है, जेकर दीन इलम विच हुंदा, फलसफा बयान हो रहा है, असरारे शरीयत बयान किए जा रहे हैं, मकासदे शरीयत बयान कर दिए, फिके मुकारन के ऊपर बयान इमाम हुसैन का होता भी सारी फिकों को आपस में किस तरह, अब्दुल्ला बिन मसूद का ये कौल है, अबू मूसा शरी का ये कौल है, मेरे बाप अली का ये कौल है, मैं ये समझता हूं उमर ने तलाक का फैसला सलासा का किया, तीन एक होती के तीन एक होती के एक तीन हो जाती है, ये वैसे होती, इमाम हुसैन वादे करके नमाज पढ़ के दिखाते कि भी एडा करके हाथ बनने हैं तुसी, रफाई जाए इतने करके करना, लता है खोलड़िया तुसी सारे जाने ने, मैं कहता हूं इमाम हुसैन को तो यजीद ने मदरसा इतना बड़ा बना के देना था कि जो मस्जिद नबी इस वक्त वसी है ना उस वक्त ही हो जानी थी, इससे पता चलता है कि इमाम हुसैन इस तरह के विजन के आदमी नहीं थे, हैं बड़े आराम से होता वहां किताबें लिखते, इमाम हुसैन के बाप ने सबसे पहले ये ग्रामर अरबी की बनाई अपने शिगिर्द को बताया, उसने आकर कहा हजरत अली को लोग गलत अरबी पढ़ते हैं, अबुल अस्वद दहली आपने फरमाया लेखे थे इसम फेल थे हरफ, इसम के मानी ये होते हैं फेल ये होता है और हरफ ये होता है, ये इमाम हजरत अली का ही सारा काम किया हुआ है, हजाज ने जो अराब लोया तो हजरत अली का ग्रामर शुरू की है, किताबें बन जाती भाईजान ग्रामर की, फिका अलग हदीस अलग कुरान अलग, जामिया तो बुखारी की बजाय अल जामिया सही लिल बुखारी की बजाय लिल हुसैन इब्ने अली है, ये तैयार हो जानी थी मजा आ जाना था, ये इमाम हुसैन किस काम को चल पड़े भी यजीद की हुकूमत ठीक नहीं, मैंने इनकार कर दिया मैं इसको मानता नहीं, ये कर दीन इलम विच हुंदा ते सिर ने दिया फिर को चढ़ दे हूं, 18,000 जो आलम आहा अगे हुसैन दे मरदे हूं, 18,000 उलमा बैठे थे, फतवा चलता था सिंध से लेकर स्पेन तक, उलमा बैठे हुए थे हजाज के, मक्का मदीना बसरा इराक शाम मिसर सारे मुल्क यजीद के नीचे थे, माविया ने वो सारी जो हत उमर की फतूहत थी वो अपने खाते डाल ली सारी, नया उसने क्या फतह किया जी, उन्होंने फतह किया मैं के ले आके खा की नवा फतह किया उन्हें है, अल्लाह अकबर कबीरा सारा एक तरफ फाते उमर, बाद में हत उस्मान ने क्या फतह किया वो भी उसके खाते में चला गया, जो अली के दौर में चार चीजें फतह वो भी उसके खाते में चली गई, ओ भाईजान ये अगर होता तो जेकर दीन इलम विच हुंदा तो सिर ने दिया क्यों चढ़ दे हूं, 18,000 जो आलम आहा अगे हुसैन दे मरदे हूं, ताबईन सारे कहां चले गए थे, साहबा कहां चले गए थे हैं, उनकी औलादें कहां चली गई, मक्का मदीना बाद में बर्बाद हुआ कहां चला गया, उस वक्त लोगों को कोई इदराक नहीं हो रहा था ये बात किधर को निकलती चली जा रही है, ये कौन सा तूफान आ रहा है, ये मुल्क कैसे बिक जाएगा, ये उस वक्त जैसे अब मौलवियों को कोई समझ नहीं ना आ रही कि ये पाकिस्तान का हो रहे, मौलवी कंजर इकट्ठे होकर सारे वहां पर फिर शुरू हो जाना तमाशा डी चौक में, हो गया 2-3 हफ्ते से मैं देख रहा हूं सारा कुछ है जी, मैं मुल्क पे भी अपने पे नजर पूरी रखता हूं, तमाशा शुरू हो जाना और आपको यही हो जाना है, महंगाई हो गई यूनिट महंगी हो गई ला के फिर नवा लाया नवा ला के फिर लाया और करी जानी महंगाई, आपको कोई अकल नहीं आनी इस मुल्क के अंदर, मौलवी सारी की सारी दीनी जमाते इसके अंदर शामिल है, बर्बाद कर रहे हैं ये मुल्क को जिस तरह, और उस वक्त इमाम हुसैन बैठा देख रहा था कि ये हो क्या रहा है और ये चल क्या रहा है इस वक्त दुनिया के अंदर, तो उस वक्त सबके पास अदराक नहीं थी, ये फिर भाईजान इस तरह के मौलवी आ गए, ये मरजालवी आ गया, ये मरजानवी लिखता ना यकीन जाने ऊपर पढ़ना नुक्ता ये बन जाना सी मरजानवी, जेड़ा यजीद ने कहा इब्ने मरजाना ते लानत होवे हैं कि जेड़े इस इब्ने इमाम हुसैन नु कतल किया इब्ने मरजाना ने, यह मरजानवी बन जाना सी का ज़ियाद होना था कुछ छेला ओदा छोकरा, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, हाफिज बनया ते जुबैर बनया, नाम वेखे इन्होंने मुसलमान ना लिया ते काम करतूत इन्हों काफरों तो भी वध के, और छुपाते हैं ये बातों को, और उस पर पूरा सही तारीख की रोशनी में वाकया करबला
सही तारीख देखो, ये सही तारीख की रोशनी। मैं कहता हूं अभी बात करता है नास भी, वो उठता ही अभी किस तरह साथ, तो मुझे पता चल जाता अभी नास भी अब क्या कहेगा, नास भी करेगा क्या सही तारीख की रोशनी में। खुतबे के यहां मनासर, पहला मरहला क्याम मदीना, दूसरा मक्का कूफा रवानगी, चौथा मरहला नजूल करबला और वकू हादसा और करबला और बाज खुद साख्ता कहानियां और करबला की रवायात और अल्जाम तराशी। बयान करता फिरता है कि ये जिस तरह मुआविया हुक्मरान बना उसके अंदर बहुत बातें लिखता चला जाता है। मैं अब क्या पढ़ूं और क्या इसके अंदर ना पढ़ूं, बाकी बात सिर्फ इतनी सी समझानी, मतलब अपना हल किया। कहता है कि इमाम हुसैन को जो कूफी खत लिखते थे ना, तो उन खतों की सूरत यह थी कि नेक मकसद नहीं थे, वो तो मुसलमानों में इंतशार फैलाना चाहते थे। तो इस सूरत में इमाम हुसैन के सामने तीन सूरतें थी कि जहां है वहीं रह जाएं और मुस्तकबिल के हालात अल्लाह के सुपुर्द कर दें। नंबर दो, किसी सरहद पर जाकर शहादत का जाम नौश कर लें और जिहाद करते हुए। और तीसरा, कूफा जाएं, वहां रहें, अहले कूफा को कंट्रोल करें, उन्हें समझाएं कि ये इस्लामी हुकूमत के ताबे रहो जिस तरह उनके भाई हसन ने किया था, लेकिन अगर उन्हें उनके बड़े भाई हसन की तरह शहीद कर दें तो कम से कम वो मक्का जैसी सरजमीन पर उनका खून नहीं गिरेगा। सैयदना हुसैन ने आखिरी बात को तरजीह दी और कूफा जाने का इरादा कर लिया। अगरचे कूफा जाने पर आपके सारे मुहिबीन सहाबा कराम ने मना किया, लेकिन उनके जवाब सैयदना हुसैन ने कहा, मैं चाहता हूं मेरा मुकद्दस खून इस मक्का की जमीन पर ना पड़े। रवायतें वही पेश करता है जो रवायतें हम पेश करते हैं, नतीजा उसमें से अपना निकाल लेता है। कैसी बात को ट्विस्ट देते हैं ये मौलवी, खुद बदलते नहीं कुरान को बदल देते हैं। हुए किस दर्जा फकीहा ने हरम बेतौफीक, ये हरम के मौलवी पढ़ के आए हुए वहां से ना, ये खुद नहीं बदलते, ये कुरान मजीद को बदलते। और खुद इनकी हालत ये है, ये सारे इक्तसामों की और सबकी, कि हुकूमत की एक सीट के लिए ये पीछे मरे फिरते हैं। हालत अपनी ये है, इमाम हुसैन को कहते हैं कि इमाम हुसैन की ये थी कि वो तख्त चाहता था और खिलाफत चाहता था, और अपनी ये हालत है कि जमात इस्लाम अहले हदीस में फूट डाल के साजिद मीर के साथ एक सीट के लिए इनका बाप भी और ये भी, बाप भी इस कदर झूठा था वो लामा के अल्लाह ही माफ कर दे जितना झूठ वो बोलता था, बेटे उसे चार गुना ज्यादा बोलते। आपने बनाया अहले हदीसों ने, आपको अब चाहिए कि खड़के दड़के वाला आदमी, आपको चाहिए जो शोर मचाए, बदमाशी करे, गुंडागर्दी करे, फिरके को मजबूत करे और उसको मजबूत करके अपनी जगह पे खड़ा कर दे। आपको हक से क्या निस्बत है? हक भाई जाने करा और चीज होती है, जब बंदे किसी वजह से मार पीट पड़ती है तो वो कहते हैं यार सानू बंदा, हमें मजबूत बंदा करे, हक जाता है बाढ़ में, हमें मजबूत करे बंदा जहां पर उससे मजबूत करना है। ये मैं भी यही चाहता हूं कि हमें मजबूत करे जो हमें हक समझता है, वो हमें हक ना सुनाए। हर बंदा ये अपने बात में कर, इसलिए उसने जो बात यहां पर लिखी उसके अंदर ये आप देखें सही हदीसे पढ़ता जाता है कि जनाब ये तबकातुल कुबरा, इससे पूछे कि तबकाते कुबरा के कौन सी सही हदीस की किताब है ये, तारीखे तबरी है ये, जिसके अंदर अभी कहता है तारीखे सही, अब क्या करता है तारीखे तबरी। अगला चट पढ़ते जाए अल महासन वाल मुसावी, अगला पढ़ते चले जाए कि अब उससे पूछा कि अब आप और आगे क्या जाना है, तारीखे यकूबी फरीद, ये देखें अगानी की किताबें, वही नाच गाने की किताबें जो लिखी हुई, वो तारीखे तबरी और मसूदी की मरुजु साहब, और फिर आगे चले जाएं। आगे मैं आपको और बताता हूं, अल बदाया वा निहाया, जिसकी कोई सनद इसके पास इस वक्त मौजूद नहीं, वही चीजें सारी जो हम लोगों को बयान करते हैं कि ये ठीक नहीं है, वो सारी चीजें। और मक्तुल हुसैन अल खवारजमी व आम कुतुबे शिया, आम कुतबे शिया और हिदायतुर्रवा, ठीक है। और उसके बाद फिर आखिर के अंदर कहता है कि मैंने ये सारी किताब जो ली है ना अफादात के, कितों में फायदा चक्या, हादसा है करबला और सबाई साजिश और यजीद बिन मुआविया पर इल्जामात का तहकीकी जायजा, आज कफायतुल्ला सनाबली नासबी इंडिया का, जिसका मैंने 8 साल पहले रद्द किया था उसकी किताब का। तारीख क्या पीछे क्या लिखा है, सही तारीख की अहदीस की रोशनी में ये पढ़ता। और फिर उसके अंदर उसने साफ यहां पे लिखा कि ये सारा इमाम हुसैन के भाइयों का कमाल है, मुस्लिम बिन अकील के बच्चों का, कि उन्होंने कहा कि जब हमारा अब्बा मर गया, इमाम हुसैन का लौटे उनका, जब हमारा अब्बा मर गया तो फिर हम क्या, इमाम हुसैन ने तो उनको यह कहा कि बाप गया तुम्हारा मर,
मेरा मुस्लिम वहां पे कासिद था, और इमाम हुसैन को कासिद के अंजाम से पता चल गया। ये लोग बताते नहीं ना कि मुस्लिम बिन अकील जब वहां पर गए हैं और लोगों ने जब वहां पर उनके साथ गद्दारी की और लग हो गई। अब वो अवाम कूफी सारे बेईमान नहीं थे, कूफियों के अंदर यजीदी टोला भी था। आपके इस फैसलाबाद के अंदर रहते नहीं, इसके अंदर पीटीआई के बंदे नहीं, नवाज शरीफ के बंदे नहीं, जमात इस्लामी के बंदे नहीं, पीपल्स पार्टी के बंदे नहीं, मौलवी फजल रहमान के ग्रुप नहीं खड़ा होता, सुन्नी तालिबान नहीं खड़े होते, कौन नहीं यहां पे खड़ा होता? उसकी पार्टी के बंदे भी वहां थे, हुसैनी पार्टी के बंदे भी वहां पर मौजूद थे, उसका भी गवर्नर लगा हुआ था हुसैनी पार्टी का। और भाईजान जो इमाम मुस्लिम की है ना, वो तो आप सुने भी, हजरत हुसैन को जंग करके शहीद हुए ना, इमाम मुस्लिम को धोखे में लाकर जिस तरह मारा गया वो तो मैं तौबा, मुस्लिम बिन अकील की जो शहादत है, कोई मुझे कल ही शायद बताता था, कोई कहता सुना तो अपने मुस्लिम की कोई गल, मैंने कहा थप्पड़ मारना था उस हरामदादे के मुंह पर। हजरत मुस्लिम बिन अकील का नाम तूने इस बेअदबी के साथ लिया? मुस्लिम बिन अकील की तन्हाई और उसकी बेचारगी जैसी दुनिया में कोई बेचारगी नहीं, जो उस कासदे हुसैन के साथ वहां पर हुआ है। इमाम हुसैन का तो कलेजा ही फट गया, मेरा भाई वहां मार दिया इब्ने ज़ियाद ने, सर काट के ऊपर से गिरा दिया और उसके बाद सर लग ले खड़ा कर दिया और ऊपर ले जाके मीनारे से हजरत मुस्लिम को धक्का दिया उनकी लाश को, और वो टुकड़े टुकड़े हो गई। और आखिरी वक्त में उनको फंसे ही तरीके से उन्होंने पानी भी नहीं दिया, पानी मांगा जिस वक्त तो हजरत मुस्लिम पीने लगे तो उसके अंदर दांत टूट चुके थे जंग के दौरान ही, और वो पानी सारा खून आलूद हो गया। फरमाया लगता है कि किस्मत में पानी भी नहीं रहा है। और रोएगा जिस वक्त मुस्लिम, तो ये पूछता है मौत से डर के रोया? उसने कहा नहीं, मौत से नहीं मैं डर के रोया, रोया आपने उस गरीब भाई के लिए कि जिसने मुझे यहां कासिद बना के भेजा था, और अब मैंने उसको लिख दिया था कि भाईजान फजा साफ है, आप तशरीफ ले आए यहां पर, मेरे कहने पे हुसैन वहां से चल पड़ा। अब वो उसको ये भी इतला नहीं कि उसके कासिद के साथ क्या होगा, और मैं रोया इस वजह से मुझे पता लग गया कि तुम करबला में उसको रोककर उसके साथ क्या बुरा सलूक करोगे। रोया तो वो पहला आदमी इमाम हुसैन के ऊपर रोया जो करबला होने से पहले भी सारे हालातों को जानता था। इमाम हुसैन को पीछे मोहम्मद बिन हनफिया खबर दे मदीने के अंदर के हालात, आप उसके जिम्मे छोड़ आए कि मदीने से खबर पहुंचाता रहा क्या होना है, उसको भेज दिया कूफे के अंदर। कोई एक तरीके से इमाम हुसैन गए, पूरी प्लानिंग के साथ इमाम हुसैन गए, उधर की इतला तुमने देनी है पीछे तुमने, इधर मोहम्मद बिन हनफिया रहना है मदीने के मक्का के अंदर, अपने साथियों को वहां पे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास थे वो इमाम हुसैन के खैर खा थे, उनको वहां पर छोड़कर आए। इतला हो रही थी इमाम साहब को कि हुकूमत क्या चाले चल रही है, यजीद को ये पता नहीं था, वो तो एक एक लम्हे का उसको इलम था, वो कब कहता है उसको इलम नहीं था। उसको सबसे पहले उसकी पार्टी के बंदों ने खत लिखा कि ये सहाबी रसूल जो 12 साल का था नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में, नुमान इब्ने बशीर, ये इमाम हुसैन के लोगों के साथ नरमी बरता है, अगर तुझे चाहिए ना कूफा तो हर हाल में फौरी तौर पर बंदा दे। जो जिस जो हराम ज्यादा था, और हजरत मुआविया ने दरबार में बुला के इसके बा इसकी मां के साथ मेरे अब्बे ने जना किया था जाहिलियत में, और ये मेरा भाई है, मेरा भाई है। वो हजरत अली का किसी जमाने में बड़ा वफादार था, बिक गया हजरत, वो खरीद लिया अमर बिनास से, खरीद के दिया अमर बिनास से, क्या ये किले में बंद हो गया ज्याद, इससे तुम्हारे हाथिया ना मेनू दे बंदा किता खरीदीदा, तेन की पता मुआविया। तो उसने फिर अमर बिनास को भेजा, तभी इब्ने अमर बिनास जो है तौबा करता हुआ मुस्लिम शरीफ में मरा है, कि जिसके अंदर वो रवायत में आता है कि मेरी कब्र पे इतनी देर तक दुआ करते रहना जितनी देर में ऊंट ज़िबा हो। ये तो बताते बताते नहीं उसने क्या कहा, उसने कहा मैंने नबी के बाद ऐसे काले करतूत करके मर रहा हूं कि जिसकी वजह से मुझे अब लगता है कि अब मेरी बख्शिश नहीं होनी, इसलिए लंबी दुआ करना, जनाजे पे कब्र पे दुआ होनी, कितों ले तू कब्र तो दुआ दास्ता सही ना, रवायत पूरी ना सुना, कब्र ते खड़ के सुनाया कर सारे आनियां भी साहब भी आ कह के मरिया, तुसी केड़ी गल ना पियां करदे फिरदे हां। वो उसका लड़का था और दुनिया जानती थी उस ज़ियाद को, ज़ियाद ने मुआविया के लिए वो फिर काम किए जो दुनिया नहीं समझ रही। उसने फिर लोगों के हाथ पांव कटवाए, ज़बानें कटवाए, 20 साल ज़ियाद का दौर बदतरीन दौर रहा है। और उस ज़ियाद का छोकरा ये लड़का ये बचपन में जानता था कि मेरा बाप किस तरह लोगों के साथ बुरा सलूक करता है, ये लड़के बापों को देखकर खराब हुए हैं, यजीद अपने बाप को देखकर खराब हुआ कि किस तरह मेरे बाप लोगों पर सख्ती कर पैसा देकर मेरे बारे में हुक्मरानी के लिए बैते लेता फिरता है। ये अपने ज़ियाद जो है ये भी अपने बाप को देखकर हुआ है बर्बाद, और उमर इब्ने साद अपने बाप को छोड़ आया था साथ भी नबी वकास को, और ये रवायत है सही हदीस के अंदर कि जब भी अपने बाप साथ भी नबी वकास को मिलने के लिए वहां पर गया तो हजरत साद ने देखते कहा या अल्लाह ये जो सवार आ रहा है ना
इसके शर से बचाना, अपने बेटे के शर से बचने की दुआ सही हदीस के अंदर है। ये ऐसे नहीं, ये हरामजादों की टोली इकट्ठी हुई, ये टोली ते इको जी बोली, ये बदमाश छोकरे थे जिसके बारे में कहते बुखारी शरीफ के अंदर कि अबू हुरैरा कहते थे कि या अल्लाह मुझे 60 हिजरी में छोकरों की, जब लौंडों की हुकूमत आ जाए ना, यूथियों की, मुझे मेरी जान छुड़ा दी मेरे अल्लाह, उसकी दुआ कबूल और फौत हो गए 60 हिजरी में। फिर ये कहते हैं कि ये जाकर पढ़े फतुल बारियों के अंदर, अल्लाह के बंदो पूरा सिस्टम तैयार करके रखा हुआ है और सारे एक दूसरे के साथ नस्ल दर नस्ल वाबस्ता है और सारी करप्शन की एक दास्तान है इनकी आपस में कि मुल्क के अंदर नजम किस तरह कायम रखना है, लोगों को किस तरह मार के दबा के रखना है, लोगों के साथ करना क्या है, नस्ल दर नस्ल। वो जानते थे कि इनका इनके हमारे बड़े इनके बुजुर्गों के साथ लड़ते रहे हैं, हा? उसको सारा अबू सुफियान के बारे में भी पता था और उसको सारा पता था कि मेरा दादा इसके साथ किस तरह से जंगे लड़ता रहा, ये चाचे ताए पोत पोते सब आपस में एक ही होकर चली के चट्टे बट्टे नबी के दीन के। अब भाईजान उसने फिर उठना था जिसके नाने का दीन था, जिसने ये जिम्मेदारी समझी थी, जिसका नाना उसको बता गया था उसकी मौत से पहले। आप मैं तो रसूलुल्लाह का हौसला देखता हूं भी, यार रसूलुल्लाह मैं तो आपके हौसले पर कुर्बान, उस बच्चे को चूमते रहे और आके उसके साथ हंसते रहे हैं जिसके बारे में आपको पहली फरिश्ते ने बता दिया था ये बच्चा जो है मर जाना है, और उसके बावजूद मैं तो इमाम हुसैन के हौसले पे हैरान हूं, मुझे कोई कह दे तुम्हें काशफ कैंसर होगा, शादी खत्म, सब कुछ खत्म, दुनिया खत्म, इसके बावजूद हुसैन शादियां करता है, बच्चे जनता है, जहादों पर जाता है, जिसको यह पता कि मैं कत्ल हो जाऊंगा। आपको पता चल जाए डॉक्टर कह तू बचना नहीं, तुम जाना अंदर मारे, रो रो तुम्हारिया मावं तो थानू रो रो के बुरे हाल कर देना, पर मावं फिर फातिमा वर्गियां भी कोई नहीं, पे हजरत अली अर्जे करके भी कोई नहीं, बाप अली जैसा भी कोई नहीं। उसने फिर पाला, उन्होंने कहा जैसे दुम्बा तैयार किया जाता है ना कुर्बानी के लिए, इस तरह तैयार करो इसको इस्लाम की कुर्बानी के लिए तैयार करो। अपने बेटों को तैयार नलाया तलाया, उनको दीन पढ़ाया समझाया। नाने ने कहा कि बिल्कुल खुशी की बात है, इसको जाके कहना कि जाके वहां पर सब्र करके लेट जाए, वहां पर हिले ना अपनी जगह से, ना ना कुछ कहे, मां किसी तरीके से पाले। ऐसा एक एक सहाबी को खबर कर दी, मुख्तलिफ सहाबा को नबी बताते चले गए कि पुत्र शहीद हो जाना है, ना उन्होंने पूछा नहीं होगा रसूलुल्लाह से कि क्या होगा, अल्लाह के रसूल ने तो बताया होगा कि करबला होगी, मेरे बाद दीन बदल जाएगा और ये सारा होगा, भी रसूलुल्लाह चुप्पी कर गए, रसूलुल्लाह चुप्पी कर गए, बस इतना बता के शहीद होगा। तफसीलें सारी बयान हुई हैं और ये कहते हैं कि तारीख इस बारे में खामोश है, और वो बयान देता है अमनपुरी है टीवी पर बैठकर, वो कहता है तारीख की तरफ अगर नौजवान तबका चला गया तो लड़के बर्बाद हो जाएंगे, वहां पर था वो सारा कुछ बर्बाद हो जाएगा, क्यों हो जाएगा। और वो एक लिखता है कि ये जरूरी है कि यहां पर इमाम हुसैन के बारे में हर साल जिक्र करना कोई जरूरी है और फर्ज है, ये क्यामत के दिन सवाल होगा, है किससे सवाल करना, कहता क्यामत के दिन। मैंने फिर नीचे लिखा, मैंने कहा सवाल तो अबू बकर उमर पर लानत का भी नहीं होगा कि तुमने लानत की थी कि नहीं की थी उन दोनों के ऊपर, सवाल तो इस बात पर भी नहीं होगा कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला को जिन लोगों ने कत्ल किया अल्लाह नहीं पूछेगा, अल्लाह तो पांच बातें पूछेगा, कहा सबको भी तुम कलमा पढ़ते हो, उम्र कहां जाया की, पैसे तुमने कहां से लिए और तुम किधर गए, अल्लाह ने पूछ रहे नहीं तू उस्मान को क्यों मारिया, तू कलमा गोसी क्यों मारिया, कातली ने उस्मान को भी, ये आया था अब्दुलसलाम बुटवी किसी जमाने में फौत हो गया, ये जमात उदावा का हो गया मुनाजरा, आतश भी जवान था, हम भी जज्बाती होकर पहुंच गए वहां पर, इतना मजमा सारा कहता मुझे सवाल, मेरा मुनाजरा हो गया वहां पर, मुनाजरा हुआ इसके साथ, और इससे मुझे आखिर मुनाजरे में गिराने के लिए ये बात कही कि कत्ल से किसी भी इंसान के कोई आदमी काफर होता, फिका फिका छेड़ी जब फंस गया था, फिका था पूछा हूं इन तोलते ले आके काशी में हटाना, भाई है हो किसी के दिल में कोई बात के कर ले मुझको जेरे दाम, फैला दे जाल जेरे दाम, लाए मुझे ला ना फिर फला छाते मैं फिर आना, तू जरा जाल तलिसम दा चढ़े तो मैं अगे सूरत फातिहा पढ़ के उसको खत्म ना कर दे, अल्लाह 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 अल्लाह, जाल बिछाता इलम का, कहता फासिक ही हो गया ना ज्यादा काफर हुआ, उसको पता था कि काशिफ के उस्ताद का हमारा मसला यह है कि बंदा इकरारे कुफर करे शहादतैन का, अल्लाह का और उसके रसूल का, तो फिर काफिर होता है, वरना काफिर नहीं होता किसी सूरत में, हद हो फासिक हो जाता है, फाजिर हो जाता है, किसी सूरत में जाके हो जाता है, जाल फेंका। मैंने कहा बिल्कुल नहीं होता फासिक, कहता फिर उसके लिए दुआ कर कि जो अल्लाह उसको माफ कर दे कि उसने हजरत हुसैन को जिसने शहीद किया अल्लाह उसको माफ कर दे। मैंने कहा दुआ होगी और बिल्कुल होगी, हजरत उस्मान के कत्ल से जिस बंदे ने कत्ल किया वो बंदा काफिर है कि फासिक, फंस गया फंस गया, कहता फासिक होगा। मैं कहता तू पहले दुआ करके हजरत उस्मान के कातिल को अल्लाह जन्नत में ले जाए
और वो उनको अल्लाह ताला हर गुनाह उनका माफ करके पाक करके मामूली सा भी फिर पीछे मैं करूंगा दुआ, पहले तू कर कातली ने, ये कोई बात कहना चल के हजरत उस्मान पे बात ले जानी इनके ऊपर। कौन कहता है उस्मान के ऊपर पानी बंद था? मैं कहता हूं उस्मान के घर में कुआं था, वो से पानी पीते, पानी बंद था डेरे रूमा का जो उन्होंने वक्फ किया था। हजरत उस्मान के घर में कुआं था, अगर इमाम हुसैन के पास मशके थी पानी की तो पानी तो उस्मान के घर में भी था। क्यों नहीं बचाने आए बनू मैया सारे मिलके? इमाम हुसैन को तो बचाने के लिए कोई खबर ही नहीं थी किसी को बनू हाशिम को कि क्या कर देंगे इमाम हुसैन के साथ। वो तो करबला में मारा गया बेचारा, ना उसके आगे वाला उसको रेगिस्तान में रहने दिया, ना पीछे कहीं उसको रहने दिया, घेर के उसको रेगिस्तान के अंदर रोक लिया। वो रुक गया, उसके साथ फिर जो तुमने बुरा सलूक करना था वो तुमने कर लिया, लेकिन उस्मान के साथ तुम लोगों ने 40 दिन तक मुआसरा हुआ। मुआविया क्या करता था उस वक्त? बाद में जो अली से जंगे लड़ने के लिए फौजें लेकर आया, तला और जुबैर और आयशा सारे आ गए कसास उस्मान लेने के लिए, जिंदगी में क्यों नहीं बचाने के लिए उस्मान को सारे गए? क्यों उस वक्त बागियों ने बेबस कर दिया था वो सहाबा जो बाद में डेढ़ तीन दो तीन लाख सहाबा के नाम जंगे सफीद और नहरवान के अंदर और जमल के अंदर मारे गए, ये सारे सहाबा ने क्यों नहीं हजरत उस्मान का घर घेरा? और उस वक्त अली भी कहां था? ये बताएगा हाथ बुरहाना को मिन कुंतुम सादिकीन। ये मसला कोई छेड़े मुनाजरे का असूल है कि इनका भी इमाम हुसैन ये कहते हैं, ये अब कहते कि हजरत कातली ने वो जी शिया ये करते और हो गया कराची में शुरू। इनको चाहिए ये हजरत उस्मान का लम बनाए, उसका ताजिया बनाए, उसकी कब्र का जगह जगह सबीले उस्मान लगाए, सबीले उमर अबू बकर लगाए और पिए उसको सारे मिलके। और उस दिन फिर पूरे जी ये देखे जी ये तो बढ़ते जाते हैं, ये तो सड़कें बंद कर दी, इन्होंने छुट्टियां करते हैं, हजरत ही फौत हुए, भाई हुए तू ही कर ला, उन्होंने अपने ना कर ले तू ही कर ला, पता तो लग जाएगा तुम सबको, और कर रहे हैं और दिन मनाने पर जगह जगह आपको पता नहीं लग जाता। मौलाना इसहाक साहब कहते थे काशफ इनको बरेलवियों ने और शियों ने अमली तौर पर हरा दिया, किताबों में नहीं अमली तौर पर शिकस्त दी, उन्होंने इतना दिन मनाया इतना दिन मनाया कि ये भी दिन मनाने पर आ गए और अब मौलाना इसहाक साहब के भी 28 अगस्त को मनाने लग गए। करें क्या तो किधर को जाएं? और भाईजान हक बहुत मुश्किल है, हक बहुत मुश्किल है, हक बड़ा मुश्किल सुनाया जाता है। ये कहते पूरे मुल्क के अंदर फजाइल आले बैत सुनाए और तहरीरें छप छप के आ रही हैं कि ऐसी तहरीर के ऊपर सारा इमाम हुसैन का जिक्र, पढ़ के सुनाता हूं सारा इमाम हुसैन का जिक्र। और फिर जब नीचे आते हैं फिर उसके साथ ही कि ये क्यों हुसैन का, ये कोई नहीं, वो सहाबा के साथ भी हुआ था, वो सहाबा ने कहां चले गए, उनके साथ भी बड़ी बड़ी शहादतें पेश आई। पहले जिक्र हुसैन का ही करेंगे, ठंडे मीठे सैयदना अली सैयदना हजरत अब्बास, इधर से शुरू करेंगे मसला और फिर बाद में दरमियान में शोशा छोड़ देंगे। और इतनी मोटी है इसके जामिया सल्फिया के एक मौलवी ने लिखी सीरत हसन है जी हजरत हुसैन के ऊपर, और किसने का कमाल लिख दी। मैंने कहा था आगा पीछा बिल्कुल सही होगा, जो असल मुकदमा लड़ाई का है उधर आके फिर बेईमान और धोखेबाज हो जाएंगे जैसे ये हो गया। और ये देखें कि इमाम हुसैन का कहता ये जहन था कि उस वक्त मैं वहां पर जाऊंगा और जाके कूफे वालों को समझाऊंगा कि तुम लोग यजीद के ताबे रहो जैसे मेरा भाई मुआविया के ताबे रहा है। उधर ये बयान कर रहा है, अभी मैं दिखा देता हूं तजाद साथ, असी तजाद नहीं लपने तो कहने लपने तेरे तजाद, हाँ असी कानू बैठे हैं अखा लैके, असी तेरे तरह अन्ने। मैं तो पहले ही बता दिया कि सही तरी ए यकूबी वखाणी है मरजालवी हरामजादिया के यकूबी सच्चाई, मैं तेन चैलेंज करता कि यकूबी तू मैं सच्चा करके दिखाई, मसूदी सच्चा करके दिखाई, शिया रावी है तू शिया कुतुब का हवाला देखे कैसी सही हदीस लिखांगे, तेन कदों के शिया तेरे तरह मोतबर हो गए, यह हवाला लिया जे तेरी मां ने तेन हलाल ना जड़े ना मैं जिथे मर्जी करी तू सद नहीं तो मैं आ जाऊंगा तेन उ कर। अल्लाह अकबर कबीरा, ये एक जुल्म इमाम हुसैन के साथ आप करते हैं और तारीख की वो किताबें उठा उठा के फिर आप लेकर आते हैं, हमें कहते हैं तारीख ना बयान करो और फिर तारीख के अंदर से वो फिक्रे लाते हैं और मन मानी तुम उसकी तवीलें करते हो और तजिये करते हो, उसको अपने मानी पहनाते हो और अपनी तशरीह कर करके तुम सुनाते हो, तुम्हारे पास है ही कुछ नहीं और तुम छोले चपते रहे बैठकर क्या करते थे तुम मुआविया के दौर में और यजीद के दौर में जब हदीस की सही किताबें लिखी जा रही थी तो उस वक्त तुम लोग कहां थे, तरीक सही क्यों नहीं लिखे तुम लोगों ने और तुम्हारे ताबईन ने और तुम्हारे मुहद्दिसीन ने उस वक्त तरीके कहां लिखी थी? अगर ये उनका दौर सुनहरे दौर थे बनू अब्बास के और बनू मैया के तो वो लाओ वो तरीके, क्यों नहीं तुमने अपने नबी की सही तरीके लिखी? तुम्हारे पास तो ज़ईफ और सही हदीसों के ढेर लगे हुए, तुमने अभी तक वो नहीं चांट करके किए। तो फरमाया मैं उधर से ये इधर से ना कहते मैं वो कहते थे इमाम हुसैन कि मैं नहीं अनिल मुनकर अमल बिल मारूफ करना चाहता हूं, मैं वहां पर जाके लोगों को समझाऊंगा कि बातें इमाम हुसैन की वही है जो हुकूमत के खिलाफ आपने की है,
مگر ساری اٹھا کے کیا کر دی, کوفہ والوں کے متھے لگا دی کہ ان کی اصلاح کرنا چاہتے تھے, ان کو امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرنا چاہتے تھے. اور بھائی جب وہ کرنا چاہتے تھے تو عبداللہ ابن عباس نے کیوں روکا ان کو؟ وہ کہتے چل یار, جنہوں گالی سمجھونی اسی بھی تیرے نال چل دیں. انا للہ و انا الیہ راجعون, کوئی سوال پیدا کرنے والا ان کے درمیان میں نہیں ہوتا. اور امت برباد ہو گئی اور ان کو سوال کسی چیز کا نہیں رہ گیا, گیس بجلی ان کی چیزوں کے سوال رہ گئے. اور کبھی پہ کبھی لڑکا پیدا ہو رہا ہے, بیوقوف پہ بیوقوف ماں پیدا ہو رہی. اور بھائی جب رنڈیاں نچانی, کنجریاں نچانی, شرابیں پینی, حرام کے پیسوں سے نکاح کرنے کے چھوٹے تھا تو بیوقوف ہی جمنے ہیں. نوجوان یوتھ کے تھی پاگل ہی جمنے, بیوقوف ہی کھوتے دماغ آنے تھی بچے جمنے. ہاں آپ نے پھر وہی بچے پیدا کرنے جن کو ذرا عقل نہیں, جن کو موت بھی نہیں. اس طرح کے ہزار چھوکرے مرنے سے اچھا ہے کہ یہ سارے مر جائے اور ان کے بدلے میں صرف چند نوجوان جو حکیمانہ زندگیاں گزارتے ہیں وہ ہونے چاہیے. واللہ سینے میں تو آگ لگی ہوئی ہے, کہاں امام حسین آپ کو بچانے کے لیے؟ ایک کاشف کی جان ہے اور کس طرح سے میں آپ کو بچا لوں؟ ہاں اور میں آپ کس طرح یا حسین میں تیری مدد کرنے کے لیے آ جاؤں؟ میں ابھی حر ہوں اور راستے میں ہوں, ابھی میں یزیدیوں کے دور میں یہی فیصلہ نہیں کر سکا کہ میں تیرے ساتھ جانا ہے کہ نہیں جانا. امام حسین کے ساتھ کون چلنے والا بھائی جان؟ وہ آج بھی 72 ہی ہیں, 73واں ماں نے جگہ ہی نہیں, ابھی تک 73واں آیا ہی اس کے پیچھے چلنے والا. وہ 72 ہی تھے, چھانٹ کے اس نے کیے. اور رات چراغ کی لو کے بعد اس نے کہا, رات چراغ کی لو نہیں تھی, دنیا روشنی کے اندر چیزوں کو چھانٹتی ہے کہ سورج کی روشنی میں دال کا پتہ کریں کہ یہ دال صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے. ہیں لوگ روشنی کہتے ہیں, لائٹ جلا پتہ چلے کہ چیز غلط ہے سڑی ہے گلی ہے. حسین رات کے اندھیرے کے اندر لائٹ بجھا کے, چراغ بجھانے کے بعد کہتا ہے کہ جس چیز سے جانا ہے بھائی اپنے, وہ چھانٹی اندھیرے میں کرتا ہے. اس کی اندر اپنا نور چمک رہا تھا, اس نور کی فراست سے وہ پہچانتا تھا کہ بندے کیسے ہیں کیسے نہیں. ایک عجیب ساری داستان ہی عجیب ہے بھائی جان, ساری داستان, ساری دنیا روشنی میں چھانٹا چھانٹی کرتی ہے دنیا کی, حسین اندھیرے میں چھانٹا چھانٹی کرتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اس کی ہر ادا عجیب, ہر ادائی کیوں نہ ہو. آل حسین نو منی وانا من الحسین, جس نانے کا اپنا وہ لڑکا ہے اس کی کیوں نہ ہو ادا ہر ایک لگ. وہ اس کی ہر ادا الگ, ہر سوچ الگ, ہر جملہ الگ, ہر تقریر الگ, ہر شعر الگ. عجیب آدمی ہے یار, عجیب آدمی ہے. میں تو اس کے شہر سے نکلوں تو کسی اور کے شہر میں داخل ہو جاؤں. اس نے تو میرے چاروں طرف پیرا لگا دیا ہوا ہے. وہ تو میرا وہ مولا حسین ہے کہ جس مولا کے بعد میرا کسی اور کو مولا کہنے کو دل نہیں کرتا. یارو میں کیا کروں؟ میری زندگی کے اندر وہ روشنی اس نے کی, شمع اس نے. وہ کہتا کہ کاشف بول, وہ مجھے کہتا کاشف بڑھ, وہ مجھے کہتا کاشف رکنا نہیں, وہ کہتا ہم تھکتے نہیں, ہم کسی کی باتوں سے مڑتے نہیں, ہمارے عزائم کو کوئی بدل نہیں سکتا. پہاڑ ہل جائیں, دریا رخ موڑ جائیں, پر ہم نہیں موڑیں گے کسی صورت میں. خدا کی زمین پر خدا کا نظام نافذ کرنے کے لیے کچھ بھی کرنا پڑ جائے کر جاؤ, ایک ایک چیز کو چھوڑ جاؤ. کوئی چیز آدمی کے راستے میں حائل نہ ہوتا کہ وہ خود اپنے راستے میں حائل نہ ہو. لکھا ہے میں نے کہ جب حسین ابن علی, حسین نے توحید کی پوری قیمت چکائی ہے بھائی جان. وہ مدینے میں رہتا, وہ وہاں پر رہ کے اپنے نانے کی قبر کا مجاور بن کے کیا نہیں کر سکتا تھا. آپ مدینے مرنے کی دعائیں کرتے, وہ مدینہ چھوڑتا ہے. وہ مدینہ چھوڑتا ہے, کس لیے چھوڑتا ہے؟ اس نے اپنی راہ کے اندر جب دیکھا کہ میری راہ کے اندر ایک مجاوریت, ایک مرجیت کہ دنیا میری طرف رجوع کرتی, مرجیت کو لات ماری, چاہا جاؤں مانا جاؤں. حب الشرف کو لات ماری امام حسین نے, حب الشرف کو, عہدے کو لات ماری امام حسین نے. ادھر یزید حکمران ہوتا اور ادھر سب سے بڑے مفتی اعظم امام حسین ہوتے, میں پھر دیکھتا کہ کس طریقے سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی مخالفت کر جاتا اور یزید کی حکومت کر. یزید نے ہر اس بندے کو مٹا دینا تھا جو امام حسین کے حق میں ہوتا, خلاف ہوتا, ہر اس بندے کو مٹا دینا تھا. صرف ایک امام حسین اس کے حق میں ہو جاتے نا, کوئی بندہ کیا اوقات باقی صحابہ کی رہ جانی تھی؟ مجھے تم بتاؤ نا, کیا عبداللہ بن عمر, ان کو تو پہلے لوگ نہیں جانتے ہیں, کیا عبداللہ بن زبیر, ہم بتاتے تم ان کے تذکرے وہ کون ہے کون نہیں, کیا عبداللہ بن عباس کے بارے میں پتا چلنا تھا جو اس نے امام حسین کی پروٹیکشن کرنی تھی؟ وہ کہتا تھا ایک میرے حق میں ہو جا, تلوار, پیسہ, حکومت, گھوڑے, پیادے, ہر شے حکومت کی, وہ تیرے حق میں ہو جائے گی, وہ تیرے حق میں ہو جائے گی. اللہ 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 اللہ, امام حسین کیا تیرے بارے میں کہنا. حسین نے کہا کہ نہیں, ایک میں تیرے خلاف ہوں. تو اس نے کہا پھر پیادے, تلواریں, نیزے, چھلنیاں, ہر شے, بھوک, پیاس, تنگی, ہر شے تیرے خلاف ہو جائے گی. اس نے کہا بس یہی تو چاہیے تھا, یہی تو چاہیے تھا. تو پھر امام حسین کے بارے میں لکھتا ہے کہ جب حضرت مسلم بن عقیل کی اولاد نے کہا کہ نہیں ہم نہیں رہیں گے, انہوں نے اس لیے کہا کہ جس مشن کے لیے ہمارے, ہم کیوں قربانیاں بند کریں آپ کے حق میں اس مشن کے لیے. انہوں نے یہ بات کہی مسلم بن عقیل کی اولاد نے کہ آپ مسلم بن عقیل جو ہے
अब हमारे बाप इंतकाल मर गया आपकी वजह से और आपके मिशन की वजह से, तो हम पीछे क्यों हटें? हम तो नहीं जाएंगे, हम मिशन में आपके साथ जाएंगे, हम आपका साथ क्यों छोड़ें? यह बात उन्होंने कही। लेकिन इमाम हुसैन इन्होंने निकाली क्या कि जब उन्होंने कहा हमारा बाप नहीं रहा, हमने भी नहीं रहना, उन्होंने इंतकाम का सोचा लेने के लिए, तो इमाम हुसैन फिर शर्मसार होकर कि बंदा तो मैंने ही भेजा था, चल यार हमें मजबूरी जाना पड़ा। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊ। हक बात दुनिया की कोई ले आए, ये कलमा शरीफ का एक गलत माना आपने निकालना ना, मैं निकाल देता हूं, पढ़ा ले मुझसे जुमे इस कलमा शरीफ से जिसे सारा शिर्क साबित हो जाएगा। बुत भी साबित करूंगा पूछ दें, ये मजार पूछ दें भी मैं साबित कर दूंगा, बाबों के पास जाना भी साबित कर दूंगा, सजर हजर इनको सजदा भी मैं साबित कर दूंगा, मैं साबित कर दूंगा कि ये सारी चीजें अल्लाह ताला की मौजूदात है और अल्लाह इनके अंदर बसता है, इसलिए इनको अगर सजदा करो तो कोई बात नहीं, काबे के अंदर भी अल्लाह ही बसता है इसलिए तुम उसको सजदा करते, इनको कर लो काबा समझ के ये भी हो जाएगा, कर लो तर्जमा मेरे को कोई करो नहीं तुम। ओ हक कोई बात दुनिया की ले ले उसको गलत मानी पहनाया जा सकता है, कोई बात आप दुनिया की ले ले, हक से हक बात भी होगी ना उसको बातल बताना कोई मसला नहीं, जबान को घुमाना ही है थोड़ा सा, जहन को हिलाना ही है, बिकना ही है ना चाटकों के ऊपर बिकना ही है, किसी मफाद के ताबे होना ही है, किसी मनसब और किसी शरफ की चाह में कुछ भी तो किया जा सकता है। हुक्मरान क्या करते हैं ये सियासतदान, वो यही तो करते हैं, पूरी दुनिया के लोग बेवकूफ बनते हैं, 210 मुल्कों के 210 वजीर आजम ही समझ लो, 210 बंदे 10 अरब लोगों को हैंडल कर रहे हैं, कमाल नहीं? क्यों? इस जबान के ट्विस्ट से, इस जबान के घुमाने से, ये जबान ऐसी चीज है हक को घुमा के बातल कर देती है और बातल को घुमा के हक बना देती है। ये मौलवी, ये इन मौलवियों ने यही जबानें घुमाई हुई हैं। कुरान मजीद में आता है अल्लाह कहता है वो जबानें घुमाते हैं यहूदियों के मौलवी, ये इन मौलवियों ने वहां से सीखा, इन्होंने अल्लाह ने बताया था जो यहूदी ना करे वो ना करना रहबान और उनके दूसरे सारे बड़े वो ना करना, तुम लोग मौलवियों का शैतानी ज़हन था, इन्होंने पढ़ के क्या इसके लब्बो यहूदी की करते सी लब्बे, उन्होंने कहा ओ ते साडे तक काम यहूदियां यहूदी बनना बनते, इन्होंने यहूदी बनने से काम, इन्होंने फिर वो किए, इनको लगा कि इसराइल तरक्की कर रहा है पैसे बड़े आ जाते हैं, मौलवी यहूदी बन गए और ये फिर वहां पर, ये भाई अरबियां हैं, हमें कहते हैं आपको अरबी नहीं आती, कुरान शरीफ ही तेनू पढ़ना आंदा, तेनू हदीस शरीफ नहीं आती पढ़नी, तेरी जबान चलो कि अल्लाह दे बंदे तेरी तो साफ है, तू तो मदा छदा जेरा जबराना मामा लग रहा है, तू पढ़ के ऐ खते लग तेरे इस दरस निजामी पर, यह दरस निजामी नहीं दरस गुलामी है जो तुम्हें देते हैं वहां पर बैठकर, वो छोरे वो दालें वो हलवे जो तुमको वहां पर सदके जकात लोगों की मैल दे के खिलाए जाते हैं ना, जो खिला के तुमसे फिर तुम्हारे दिलों के अंदर नफाक का बीज बोता है और पीते हुए शोरे शोरे ही बनने, तुसी की बनना है, तुसी इमाम हुसैन से जबाना दराज कर दीजिए, हैं वो हलवे खा खा के नजासत के ढेर तुम लोगों को मौलवियों तुमने यही बनना है, और पीरो हरामदादो तुम इमाम हुसैन के पीर बनते हो तो जाके सारे पीरों की जितनी लड़ियां सोरवर्दी ये दूसरे कादरी चिश्ती नक्शबंदी शाजरी जो कोई भी जाके हजरत अली से मिलता है, और पीर फजल चिश्ती जो है वो सिर्फ अपने आप को पीर कहलाता है, और वो हरामदादा कहता है कि इमाम हुसैन बातल थे, और पीर की गद्दी मिला तो हुसैन के नाने का मिंबर मिली तो हुसैन के नाने की गद्दी है ताकि हुसैन को बुरा कहा जाए, उसके लिए तो यजीद की हमायतें करते हो, एक रवायत यजीद के हक में सही दिखा दें, वो कुस्तनतिनिया वाली हदीस के अंदर शामिल था, शामिल तो 1.5 लाख लश्कर था सारी जन्नत गई, वो ना प्यो ने ना भी लिख दे 1.5 लाख दे है? उनके भी लिख दो तुम लोग, उनके तो तुम लोग लिखते नहीं। फरमाया जब ये वहां पर हो गया, आपने फिर वहां पर जाकर कहता खतूत दिखाए, कहता इब्ने ज़ियाद मुझे छोड़ दो, जब इब्ने साद के सामने आपने बातें रखी है जी, अब देखी जाए, कहते हैं हुर बिन यजीद की वजह से सैयदना हुसैन की यजीद के पास ना जा सके, चलते चलते करबला पहुंच गए और वहां उमर बिन साद और उसके मातहत सिपाहियों से मुठ भीड़ हो गई, उमर बिन साद ने सबको रोक लिया, ऐ सुन दे जा, सुनता जा पढ़ता जा फिर शर्माता जा, सुनता जा पढ़ता जा शर्माता जा, मौलवी होता सामने मैं क्या मंतक भी कोई पढ़ी है कि नहीं पढ़ी खोते आ, तहरीर लिखते वक्त तू लोगों को धोखा देता है, तहरीर लिखी और तूने लोगों को धोखा दिया, वल्ला अपनी आखिरत में तूने आग का इंतजाम कर लिया, तूने तहरीर भी लिखी, कुछ लोगों की तहरीरें हशर के दिन जाके वहां आग कुछ क्या किसी तादाद की लिखी हुई तहरीरें हशर के दिन आग बन जानी है, शोले लपकते भान जानी, ये किताब उसके लपकते भान जाएगी, तो उससे शैतानी की और कुछ नहीं किया शैतानी की, मैं जानता हूं ना
मुझे नाम ही बता दे बस बंदे का ये नाम है, नाम मैंने देखा, मैं बताऊंगा शैतान कितने फीसद है ये आदमी, ये कितने फीसद शैतान आदमी। हमें कहते हो, मैं तो पूछता ही हूं कि किताब का नाम क्या रखा है और उसके बाद मुसन्निफ का नाम क्या है, उधर ही बता देता हूं किताब के अंदर ये कुछ लिखा होगा, ना किताब पढ़ी होगी ना मैंने मुसन्निफ को जानता होगा। हम पागल हैं क्या? हमारी आंख है, हम सत्रों के नीचे की सत्र और उनके नीचे की सत्र और उनके नीचे की सत्र निकाल लेते। हमें तुम पढ़ाते हो, जो किताबों से किताबों से हम खेलते हैं। तुम लोगों तो कुछ किताबें पढ़, तुम तो पढ़ नहीं ना सकते, हम तो दिन रात खेलते हैं इन किताबों तहरीरों के अंदर से। ये तो हमारे आगे बाजीचा है, तफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शब रोज तमाशा मेरे आगे। तुम मुझे कहते हो कि ये बाजीचा है, तफाल है, छोकरों का, लौनों का, बच्चों का खेल है ये किताबें जो तुम पढ़ते पढ़ाते हो। इनको तुम मदरसों में पढ़ाने के बाद लड़कों को जो तैयार करते हो, खसी खोते इनको पैदा करते, दोले शाके छुए तुम पैदा करते हो। हाँ, फरमाया उमर बिन साद ने रोक लिया। हुसैन ने इस मौके पर उमर बिन साद के सामने तीन शर्तें रखी और इनमें से कोई एक मान लो, मुझे छोड़ दो, जहां से हैं वापस चले जाओ, मंजूर नहीं सरहद पर चले जाऊं, अगर ये भी मंजूर नहीं तो मुझे यजीद तबरी में है अमीर अल मोमिनीन यजीद है फड़दा मैं हूं, ये कड़दा कंडा मैं कंजर दा, सानू तो किताबा पढ़ा, तेनू तो तहरीर नहीं पढ़नी होती भी किसी ने क्यों ये गल लिखी तो उन्हें क्यों लिखी। अमीर अल मोमिनीन यजीद के पास, बाकी तबरी ने लिखा, तबरी होर भी बहुत थान से बहुत कुछ लिखता, ये तबरी तेरा प्यो ही, इसे तबरी ने तू कहा ना अमीर अल मोमिनीन ते हुण हुज्जत तू साडे ते बनाई ना, मैं यही तबरी खोलनी है ते मैं दसूं इस हरामजादे ने की हाल, इसे तबरी ने हजरत हुसैन ने छड़ियां मारियां, यही तबरी का उस्ताद है, यही तेरा मुंह काला किया सिआफ सलाउद्दीन यूसुफ का कंजर, उन्होंने भी जाकर मैं ही दसा से भी इसे तबरी तू एक उस रवायत के दो टुकड़े करके कहना है सही तो है गलत, जबकि रवायत तबरी चिको ही है। तुम लोग कभी भी पढ़, तुमने तो तबरी पूरी भी नहीं पढ़ी, पूरी भी नहीं पढ़ी। तकी सुमानी ने किसी जमाने में मुआविया के हक में तहरीर लिखी हजरत मौला मौदूदी के खिलाफ खिलाफ तुमलुकियत में, और बंदे ने कहा इतने खल्दून का हवाला दिया, इतने खल्दून खोली भी आ कि पहली जिल्द पढ़ के फासला कर ली, वो तो आगे कुछ और लिख रहा है, और लिख रहा है। इनको पूरी किताबें तक नसीब नहीं इनको पढ़ने के लिए, नसीब कहा हो हलवे से और इनको फिरने आने जाने रियालों से नस्बत है, मरजालवी रियालवी अगे लिख मरजालवी व रियालवी व मरजानवी इबने ज़ियादा साला है। कहता है मैं अपना हाथ यजीद के हाथ में लिख लूं, उन्होंने ये तीनों बातें लिखकर बैदुल्लाह बिन ज़ियाद को अरसाल कर दी, तीन गल्ला लिख के कहना था। अब अमीर अल मोमिन का जाता किस्सा खत्म कर दूं, अल्लाह के बंदे अमीर अल मोमिनीन जो ओहदा था कि इस वक्त वो मुसलमानों का इस वक्त अमीर अल मोमिनीन बना हुआ है, उसके हाथ में उसकी तरफ इशारा किया ताकि किसी और यजीद का माना ना यहां पर समझ ले, ना ये अमीर अल मोमिनीन कोई बहुत बड़ा ओहदा नहीं, ये याद रख ले खलीफा और ये सारे कोई ओहदे नहीं, ये इन मुसलमानों ने बनाए। ये ओहदे क्या है? ये जिम्मेदारियां हैं कि जो इस आप सदर कह देते सदर के पास मैं भेज देता हूं है? आप कह देते मैंने वजीर आजम को, तो आप मैं कहता हूं ये इमरान खान को, मेरा वो वजीर आजम है, लेकिन वो वक्त का प्राइम मिनिस्टर था, उसको यही लिखना था और मैंने क्या लिखना था? ये गधे को पढ़ना तक नहीं आता। और मैं आपको बताता हूं कई जगह पर जाकर उसने पागल वलीद को अमीर अल मोमिनीन ने लिखा है, मेरे पर वो भी है कि एक नेक आदमी ने एक जालिम फासिक फाजर बादशाह को जो जानी था उसको अमीर अल मोमिनीन ने लिखा है। हमें पढ़ाते एक एक लफ्ज पढ़ा है मौलाना इसहाक से एक एक लफ्ज, कभी आप कहे गल चुके कभी आप पाओगे इनू कड़नगे इनू पाओगे तू फिर इतों पढ़ी इतों पढ़ी इतों पढ़ी। उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में है? ये जो सहरा है इसमें उम्र गुजार दी है, हमें ना पता हो कि कहां जक्कड़ है, कहां टीला है, कहां सांप है, कहां छपकली है, हम सहराओं को ना जाने तो फिर जाने का कौन। उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, और उसने अनीसे का पांचवी पुश्त है शब्बीर की मताही में, कहता मेरी पांचवी नस्ल है जो हजरत इमाम हुसैन की कर रही है। अल्लाह के बंदे फरमाया उसने अबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को लिखा, वो फौरन बोल पड़ा ये ऐसे शख्स का खत है जो मीरुल मोमिनीन का खैर खा भी है और उम्मत मुसलमान पर मेहरबान भी है, ठीक है मैंने उनकी बात कबूल कर ली। इब्ने ज़ियाद ने हुसैन की तीसरी बात को कबूल कर लिया और ये इजाजत दे दी कि दमिश्क यजीद बिन अबी के पास भेज दिया जाए, और इमाम नेज यजीद के पास जाकर हुसैन यजीद की बराह रास्त बहस कर लेते और सारे मामले की खबर भी दे देते कि कूफियों ने मुझे खलीफा बनाने के लिए बुलाया था, यानी अपना भी बता देते इमाम हुसैन कूफियों को बेवकूफ बनाए और कूफी कहता है इमाम हुसैन को बेवकूफ बनाए। ये कर रहे हैं कि इमाम हुसैन कूफियों को बेचने जा रहे थे, कूफियों ने इमाम हुसैन को बुला के इमाम हुसैन को बेच देना था। देखो रौला गाली पै रही है,
مشن کو تباہ کرنے کے لیے یہ باتیں بتائی جا رہی ہیں. فرمایا اس کے بعد کوفیوں کے پاس جانے, حسین کے یزید کے پاس جانے میں اپنا خطرہ, کوفیوں نے حسین کے یزید کے پاس جانے میں اپنا خطرہ سمجھا, انہوں نے سازش کھیلی اور حسینی قافلے پر خبر حملہ کر دیا تاکہ ہماری شکایت امیر المومنین تک نہ پہنچے. تو انہوں نے ایک سازش کے تحت جنگ جمل کی تاریخ کو دہرایا اور سینی قافلے پر حملہ کر دیا. حر بن یزید نے جب دیکھا کہ حملہ آور لوگوں میں بعض سپاہی بھی ہیں تو حر بھی کہنے لگا, اہل کوفہ تمہارا برا ہو, تم حسین کو اپنے پاس بلاتے ہو, پھر یہ کرتے ہو وہ کرتے ہو. حر نے بھی جوابی دستے پہ ان پر حملہ کر دیا اور پھر اس کے بعد سیدنا حسین نے کہا یا اللہ ہمارے ان کے درمیان میں فرق کر دے. اس پر جب معلوم ہوا جن کو کوفیوں نے بلایا انہوں نے حسین کو قتل کر دیا. اس موقع پر عمر بن سعد سخت پریشان ہوئے. عمر بن سعد کتھے گیا سی؟ ساری فوج دا مالک وہ سی, وہ اتھے بیٹھا ہویا کہ نہ اچھو تین چار بندے آئے. جنگ سویر دی شروع ہوئی, شام پہ گئی, عمر بن سعد سامنے بیٹھا, رات گلہ ہندیاں رہی ہیں, اوہ در حر بن یزید امام حسین تھوڑے جے بندے آئے نال نہ لڑ نہیں سکے امام حسین دے ساتھی. نہ یہ بات وہاں پر لکھی کہ وہ لشکر میں سے ایک ایک, اسی تبری کے اندر پوری ڈیٹیل کے ساتھ لکھا ہے اور اسی تبری حوالہ نہیں دیا. یہی وہ امن پور وہ بدماش وہ نور پوری کنجر کہتا ہے اس کو ڈاکو نے گھیر لیا تھا. وہ کہتا ہے ڈاکو نے گھیر لیا, یہ کہتا کوفیوں نے گھیر لیا, وہ امن پوری کا کچھ کہتا ہے مجھے پتا کوئی نہیں. یہ کلپ چل رہا ہے اس کا, وہ کہتا ہے یزید کو ایسے رحمت اللہ علیہ نہیں کہنا چاہیے, شاہدرہ کسری کا ہاں, وہ یہ کہہ رہا ہے, وہ صلاح الدین یوسف کہتا ہے وہ امیر المومنین یزید رحمت اللہ علیہ تھا, سب دا رولا ہی رولا بنیا ہے. شد پریشان خواب منز کثرت تبیر ہو, میں ایک خواب دیکھ لیا اور 3400 تفسیر سامنے آ گئی, ہوں میں بیٹھا یار میں دیکھ ہی لیا. یہ سارے پریشان ہوئے بیٹھے ہیں, یہ اسی طرح پریشان ہو گیا. دنیا جب ہو گئی نا خلاف, یزید کہتا یہ ابن مرجانہ پہ خدا کی لعنت کہ جس نے یہ سارا وہ امام حسین کے ساتھ نرمی برتا, میں نے اسے قتل کرنے کے لیے کہا تھا. وہ ابن زیاد کو اسی وقت ابن زیاد نے کہا اس لعنتی یزید کے لیے واللہی میں اسے یزید نے کہا نا کہ کعبے میں چڑھائی کر دے, کہتا حسین کو بھی قتل کروں کعبے پہ بھی میں دو گناہ جمع کر لوں اس لعنتی کے لیے. وہ اس کو اب کہتے گالیاں دینے لگ گیا. بعد میں اس نے اس وقت اسے عمر بن سعد کو لکھا ابن زیاد نے کہ وہ خط مجھے دے دے جس میں نے تجھے حسین کو شہید کرنے کے لیے کہا تھا. عمر ابن سعد نے دیکھا دنیا مجھ پہ لان تان کر رہی ہے, اس نے کہا خط تو میرے پاس ہے کوئی نہیں, وہ خط باقی تو خط سے کیا ڈرتا پھرتا ہے, خط تو چلا گیا عرب کی مائیوں بوڑھیوں جو کوٹھلوں میں بیٹھی تھی نا ان کو بھی پتا لگ گیا کہ خط میں کیا ہے. اور اٹھیا اسی عمر ابن سعد کا بانجا اٹھا, کہتا تو نے ہمارے منہ پہ وہ کلنک کا ٹیکر ماما جی لگوا دیا ہے نا, یہ حشر کے دن تک نہیں اترنا. وہ اس کو عمر بن ابن سعد کو کہتا پھرے, وہ شمر جو ہے وہ چھپتا پھرے, وہ کہ میں نے اس کے کہنے پہ نہیں. سوری امام حسین بھائی جان وہ کہتے کر لو شہید, چین چون کسی کو نہیں آنا, پھر آیا نہیں. نہ ادھر معاویہ مرا, معاویہ کے 3 سال بعد اس کا لڑکا مر گیا, اس کے لڑکے کے بعد 40 دن کے بعد یزید کے مرنے کے 40 دن بعد اس کا لڑکا مر گیا, ختم ابو سفیان کی نسل ساری. اللہ نے کہتا دیکھا تو نے کہ نحق رات کو شمع نے پروانہ جلایا تھا, دیدی کے نحق پروانہ رہا قتل بھی شریف. تو نے دیکھا کہ رات شمع جل رہی تھی, پروانہ پیار سے اس کے قریب آیا, شمع نے جلا دیا, پھر دیکھا تو نے کہ وہ شمع بھی فجر ہونے تک نہیں رہی, وہ بھی بجا دی گئی. دیکھا امام حسین کو شہید کیا تھا, پھر اس کے بعد چلی پھر معاویہ کی نسل ہاں, کی کھٹے اس معاویہ نے تو اس یزید نے تو دے منڈے نے, اسے کہا میرا باپ اور دادا جو کرتوت کر گئے ختم, آج کے بعد حکمرانی سنا نا. اسے تبریز لکھی, اسے تبریز لکھیا, جس تبری نو چٹنا چومنا اسے یقوبی نو پڑھ کیوں نے جو کی لکھا, وہ یقوبی اور مسعودی کے اندر یہ سارا قصہ لکھا ہوا ڈیٹیل کے ساتھ امام حسین کا. مطلب کی عبارتیں لے لی, جس طرح قرآن کے منکرین مستشرقین اور اینٹیلسٹ 90 90 زبانیں جانتے ہیں, 90 90 زبانیں, آپ کو تو دو نہیں آتی عربی زبان نہیں آتی, تو اس کا کنجرا جا کے ساری کنجر اڑاتا, تھی سکولوں چ پاتی انگریزی پڑھ دے پھر دے, اور دین عربی دے نال آنا سکا ہاں, اس کے لیے تم لوگوں نے آئٹس کروا دیے, جی آر ای کروا دیے, گیٹ میٹ کرا دیے تم نے ہاں جی, پاس نہ ہو تو لڑکوں کو دکھ لگ جاتا کہ اب ہم امریکہ نہیں جا سکیں, انگلینڈ ہمیں داخلے نہیں ملنے, یہ نبی کے دین کے ساتھ یہی ہونا تھا پھر ہاں. انہوں نے پھر دین بیچا, اور وہ قرآن مجید سے لے کے قرآن کی آیتوں کو آپس میں ٹکرا کر دکھاتے یہ ٹھیک نہیں ہے مطلب کا, اور اس کی عربی غلطیاں نکالتے پھرتے ہیں وہ, اور قرآن اپنی جگہ پہ حق ہے, قرآن اپنی جگہ پہ حق ہے وہ نکالتے بالکل یہی انہیں کی طرز پر. اور وہ جو کتاب لکھی ہے وہ محمود احمد عباسی نے, وہ بھی ایک انگریز نے کتاب لکھی امام حسین کے بارے میں, لیکن وہ گبن نے جب لکھی تو اسے لکھ دی بچری آف دی کربلا, کربلا ایک مقتل خانہ تھا جب اسے لکھی, وہ نہیں پڑھ کر آپ کو انگریزی میں کوئی کتاب سنائے گا کہ کیا ہوا تھا امام حسین.
ना थोड़ियाँ अंग्रेजियां ना थोड़ियाँ अरबियां, की फायदा तेन छोकरिया तेन अरबी ने तेन दिता, की तेरा जारा वा यादर वो जरबन फजा का मजरूब ने तेन की फायदा दिता, क्यों सिर्फ सगीर कबीर तेरा की कर गई, तेरा बेड़ा कर गई अरबी, अरबी तो नबी भी लोगों दीन दीन सिखाती थी जन्नत पहुंचाती, तेरा बेड़ा गर्क कर गई, तू अबू जाल बन गया अरबी, वह भी बड़ी सोहनी बोलता से, हाँ अबू लहब भी बड़ी अच्छी अरबी बोलता था, क्या तुम्हारी अरबियों को, जो अरबी दीन ना बचा सके, जो जो दरस निजामी दीन ना बचा सके, जो नबी अलैहिस्सलाम की 14 हदीसें और कुछ 70 तुर्कों के साथ आई हुई हदीस है हुसैन के बारे में, 70 बार इमाम हुसैन से ऐसी हदीसें आई हैं, यजीदी एक वखा सा लिया, एक वखा मुहद्दिसी ने कह दिया, और मुहद्दिसी ने जो कुछ लिखा है, मुहद्दिसी ने इसलिए शुरू में अभी यजीद का नाम लिखते हैं, कहते लेना इसलिए नहीं इसे हमने रवायत नहीं, क्योंकि इसने अनयस्तबीहुल मदीना सलासा याद, यही जाबी है, क्योंकि इसने 3 दिन तक मदीना को मबाक करार देकर कत्लो गारत करवा दिया था, इसलिए हमने हदीस इससे नहीं ली है, मुहद्दिसीन के ऊपर है जी, मुहद्दिसीन बुल्ले को फड़िया नहीं गया अमनपुरी, बेचारा कट पड़िया से, या वो टीवी का लिहाज कर गया, हाँ इनको पूछो मुहद्दिसीन की नजर में वो यजीद क्या है, चलो तुम कहते हो तो क्यों नहीं ली, आखिर सारे लोगों ने अपने अपने बापों से हदीसें नकल की हैं, ये अपने बाप से कोई हदीस यजीद ने सुनाई कि मुझे अबू जी ने बताया, मुआविया ने, मुआविया को अबू सुफियान ने बताया, कहते अबू सुफियान भी साहब भी था, इसकी दादी कहते हिंद वो भी साहब भी थी, वो जी हजूर ने कहा मुझे तुझसे बड़ा प्यार है, फिर कोई हदीस सुनाई इस यजीद कंजर ने तेनू, कोई सुनाई कि मुझे मेरे बाप ने, प्यो ने कभी हदीसा सुनाई इनमें से, दादा भी कुछ नहीं सुना के गया, दादी ने किसा तो कालचा चाप दी रही है, मां ईसाई थी यजीद की, नाना भी ईसाई था, मामे भी ईसाई थी, मासियां भी ईसाई सी, मुआविया तलाक दे दी उसको, वो रात को शेर पढ़ती थी कि मुआविया से होता होता कुछ नहीं, एक मुश्तंडा चाहिए मुझे रात को सोने के लिए, अब पढ़ फिर मैं हम तरीका कढ़ांगा, जे तू कढ़नी है मैं कढ़ांगा तरीका, मैं कहना हम चुप रहे तुम समझते हो हमारे मुंह में जबान नहीं, हाँ आप क्या करते फिरते हैं, ये क्यामत आप लोगों को सुनाते फिरते हैं, कहता फिर उसके बाद उन्होंने वो शहीद कर दिया, ये बाकी सारी कहता कहानियां हैं, अब मुझे ये बताएं कि ये इस साले का मैं क्या करूं, वो जो तबरी है जिस तबरी को लिखना था फिर पूरा लिखता ना उस तबरी से, एक फिक्र अलमदाया से उठाता है, एक यकूबी से, एक मसूदी से, उनसे हवाला, अब तेरा प्यो जरा लिखता है सब कुछ है जी, ये ये कहते ओ जी आप हमें बताएं कि साहबा की बेटियों के साथ उसके साथ कहां पर, ये निकाल के पढ़ लें, मेरे पास फतावा है मजमुआ इब्ने तैमिया का, मैं इसके अंदर से आपको पढ़कर बता देता हूं, यह रिवायत इसके अंदर, इससे पूछा कि यजीद के बारे में आप क्या करते हैं, वो कहता है यजीद से हम मोहब्बत नहीं रखते, क्योंकि मोहब्बत तो रखी जाती है किसके साथ, या शोहदा के साथ, अंबिया के साथ, सिद्दीकीन और शोहदा के साथ रखी जाती है, कहता है इसलिए, और यजीद का कहता है इनमें कोई शुमार नहीं होता, ये इब्ने तैमिया है, एक किसे तो भी नहीं मानते, इन्हों का प्यो ही कोई नहीं, हम हैरान तो की पता, ज्याद इब्ने ज़ियाद जिद ज्याद का प्यो कोई नहीं ना, 4-5 बंदे से जो कहते मैं मां नज ना किया, मैं मां नज ना किया, मैं 4 बंदे से टाई पै गई बेच कुरा पिया भी अद्भा क्या है, क्या फाशनास को बुलाया भी दस इन्हों चोड़ी कि शकल कि रलती है, अबू सुफियान कवे हराम का मेरा है, कट्ठे यार रात को लैके आते थे उस जमाने कट्ठे ही सारे जने रात के, इको एक नवा हो रही है मुंडे पैसे पा के कुड़ी लैके आते हैं, यह पुराना ही काम तुरिया आता, यह पुराना ही काम तुरिया आता, तो जेडे लैके आते सारे अबू सुफियान दे ही आ समझना, वह भी उही काफर आ, पैसे पालो आप एक रन ले आने नाल शराब ली बोतल ले आने, यह कोई नवा काम हो रहा, एक सिस्टम पुराने ही चले आ रहे, मैं तो पूछा खितो फुल लीला निकल गया मेरे को कढ़ाऊंगे, वो तो मौली साहब ने खरिया कि दिल सी जिगरा सी बर्दाश्त करके चुप करके ये बातें पढ़ पुढ़ के चला गया, उसने कोई मकुली बसें की, हम खोलेंगे तो नया काम खुल जाएगा, हाँ जी कहता उसमें कोई नहीं, ये साले ही क्योंकि ये इनमें शुमार नहीं होता, और नबी अलैहिस्सलाम का क्या लिखा कि जो बंदा जिससे प्यार करता है हशर के दिन उसी के साथ खड़ा होगा, यह हदीस उसने लिखी है अल्लाह और आखिरत पर ईमान, तो वो कहता है अब जो शख्स अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है, अल्लाह और आखिरत पर यानी पक्का मुसलमान है, पता है अल्लाह को पेश होना है, है जिसको पता है वो कांप जाएगा कि पेश होते वक्त मुझे वहां पे कर, वो क्या कहता है वो इस बात को पसंद नहीं करता कि यजीद हशर के दिन जो गैरे आदल बादशाह था उसके साथ मेरा हशर हो, प्यो तो तेरा आ लिखता है, बात तो तुम्हारा इब्ने तैमिया ये लिखता है,
हर वक्त इब्ने तैमिया निकाल के मजमूआ फतावा इब्ने तैमिया निकाल के पढ़ ले चौथी जिल्द और सफा नंबर 484 निकाल के पढ़ ले, तेरे को नहीं होना होना, तू कभी पढ़िया नहीं, सजा के रखिया। तलाके सलासा का मसला बयान करने वास्ते भी जो कोई आवे 40,000 जमा कराओ तलाके सलासा साढ़े को लेके जाओ, हर एक पता चले जी हाफिज साहब ने बहुत पढ़िया, तकरीर बड़ी कर दिया, अन्ना हमने ये किया फलाना किया, ले जे बना दे प्यो का ले जे तकरीर का, छड़ यार चार बंदे नहीं थोड़े पिछे तुहानू रया लेने आउंदे कित्थों, मैनू ये दसो थोड़े भतीजे भांजे को इन्नी दौलत कित्थों आउंदी है, हैं कहां से तुम ये इतने बड़े प्लाजे बनाते चले जा रहे, ठीक है जी लाहौर का सबसे बड़ा टावर हम बना रहे हैं, वो कहता है गाड़ियां महंगी आलम को रखनी चाहिए, आलम को महंगी से महंगी, आलम को कितों रखनी चाहिए, तुम अपनिया सारिया गड्डिया दे ना अपने आलमा नु, क्यों मरती फिरती जमात दावा दे रहे ना सारिया गड्डा ताकि बेचारा अब्दुल मुफ्ती अब्दुल रहमान क्यों 40,000 तनखा लेंदा, देव फिर तुम अपने आलमा देंदे भी कोई नहीं, आप भी पापा रजी जाने, आलम के पास होनी चाहिए, आलम के पास होनी चाहिए मिसाल देनिया, वो बकर सदीक दी सखावत दियाँ तो आप सारा घुंकड़ा आप ही रखना है, उस्मान गनी दिया जी, उस्मान गनी ने दिता जी और दिता तू गनी हो जा, तेरे को नहीं दे हंदी रोंदे है सिर हिलाउंदे जी, पैसे लैण वास्ते उस्मान गनी देण वास्ते बुखरारा, इन्ना लिल्लाह है वाइना लिल्लाह, इमाम हुसैन पर हाथ डालोगे तो सब कुछ जाएगा तुम्हारा हाथ से, ठीक है पता नहीं ये सीना पता नहीं इमाम हुसैन के लिए गोली खाएगा, ये सर गोली खाएगा, ये कोई पता नहीं है, हाँ जितना कोई किसी के करीब होना चाहेगा उतनी बड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी, पता नहीं किसी रात किसी मोड़ पे मार दिया जाऊं, इसलिए मैं किसी की गाड़ी भी लेकर जाता, इसलिए मैं अपनी चिंगचियों पे फिरता हूँ, सफर करता हूँ, आता जाता हूँ, किसी से सवाल नहीं करता, ये मेरे साथ क्यों मरे हैं, जब गाड़ी में कहीं जाना तो मैं किसी को बताता ही नहीं किस मौके पर मैंने जाना, ये बस किसी दिन घेर लेंगे इमाम हुसैन के शेर को भी, वो फिर मारा जाएगा इस राह के अंदर, होना यही है मेरे साथ, मुझे पता है ना ये आशकान साहबा हैं, हम आशकान अहले बैत भी और साहबा भी, दूसरा सुनो और ये इब्ने इसी जिल्द तीसरी और सफा नंबर 312 निकाल के आप इसके अंदर पढ़ लें, सफा नंबर 312 के अंदर उसे क्या लिखा है, 412 वो लिखा है, इब्ने तैमिया हर्रा का जिक्र करते हुए यहां पर लिखता है, कहता है जब अहले मदीना ने यजीद की बैत तोड़ दी तो उसके करिंदों और माल यजीद की बैत तोड़ दी, तो यजीद के आए करिंदे उन्होंने अहले मदीना की तरफ उसने लश्कर भेजा और उसने क्या किया 3 दिन तक उन्होंने उनको मोहलत दी कि अगर बैत तुमने कबूल ना की तो हम मदीने में फिर दाखिल हो जाएंगे, और फिर वो दाखिल हो गए और 3 दिन के अंदर उन्होंने क्या किया कत्लो गारत को जायज समझा, 3 दिन तक उसने शहर नबवी की मस्जिद के अंदर कत्लो गारत का बाजार किया और लोगों के अमवाल लूटे, वयफ्तजून अलफुरूज अलमहल, और लोगों की सहाबा की बेटियों की इसने भी लूटी, कहते ये तो कोई नहीं है, फिर इब्ने तैमिया भी जो इलम नहीं जरा थानू सारा नवासब का मवाद फराम करता सी, उन्हें गल क्यों लिखी अपने फतावे दे मिनहाजुस सुन्ना में तो और लिखता, इधर भी पढ़ के सुना दो ना कोई क्या लिखता है, है? वो जी दखोले काशिफ किसी ने लिखा हो किसे मोतबर आलम ने, ए मोतबर ही है या फिर उन्हें मोतबर नहीं, खबरदार किसी ने दोबारा हुन सानू इब्ने तैमिया सुनाया, मौलाना इसहाक साहब ने इतना ही कह दिया कि इब्ने तैमिया इन फलाह ने झूठ बोला, मौलवी उधर मौलवी साहब के पीछे पड़ गए, ओ जी मौलाना इसहाक साहब तो ये करते हैं, और अल्लाह के बंदो इमाम हुसैन का मिशन जो था वो अंबियाई मिशन था, वो किसी मिशन के था, वो सहाबा का मिशन था, साहबे खुद अलवेलून का मिशन था, तोलाका का मिशन नहीं था, साहबे खुद अलवेलून का मिशन था, खुलफाए राशिदीन का मिशन था, वो हर दौर के अजमत वाले और जीमत वाले लोगों का मिशन था, उन्होंने अपने अपने मिशन के मुताबिक बाजी लगा दी, जैसे नबियों ने लगाई, जैसे सिद्दीकों ने लगाई, जैसे शहीदों ने लगाई, साबिकुन अव्वलून ने लगाई, खुलफाए राशिदीन ने लगाई, हर जमाने के अहले अजीमत ने लगाई और हर शहर के बंदे ने लगाई, इमाम हुसैन ने भी फिर अपनी उसमें जान लड़ा दी भाई जान, उसके मिशन में कोई कमी थी है? आप उसके मिशन के बारे में जो जी चाहे और उसके कहते, इसलिए इमाम हुसैन ने एक कदम भी पीछे जो जाना मुनासिब नहीं समझा, उन्होंने कहा नबियों ने जान दी, आरों से चीरे गए, अपनों से दूर कर दिए गए, समाजी बायकाट हुआ, तप्ती रेतों पे लटका दिए गए और तरह तरह की यजीदों से दो चार कर दिए गए, लेकिन अपने मिशन के सामने उन्होंने किसी की नहीं सुनी, वो अल्लाह वाले थे, वो उस अल्लाह की सुनते थे जो अल्लाह समीउन बसीर सबकी सुनने वाला, सिर्फ उसी की सुनते थे,
इसलिए ये वो किरदार था जब इस्लाम को फैलाने के लिए अबू बकर उमर मैदान में आया, अली मैदान में आया, अबू जर मैदान में आया, खुबैब आया, सहबे रूमी उस वक्त मैदान के अंदर आया, अमार आया, यासर आया, जिनीला आई, सुमैया आई, ये उस जमाने में आए, उस वक्त आए, शेबी अबी तालब आई, हिजरत हबशा की हुई, हिजरत मदीने की हुई, मदीने मक्के में हर तरह के जुल्म और जोर छाए, मदीने के अंदर आके नबी अलैहिस्सलाम को साजिशों से और मकरो फरेब से हर वक्त पाला पड़ा, बदर हुआ, ओहद हुआ, खंदक हुआ, सूर अजाब, एक नहीं सूरा का नाम ही अजाब है, हिजब की जमा, सब ने कट कट करके आ गए, कट करके आ गए सारे, जैसे कट इन्होंने किया था ना मदीने के गिर्द, जैसे कट शबे हिजरत जब नबी अलैहिस्सलाम थे, इन्होंने कहा यार ये सारा किस्सा खत्म करो नबी अलैहिस्सलाम का। अबू जहल ने तजवीज पेश की, उसने कहा हर कबीले से एक एक लड़का लो और सारे इकट्ठे होकर नबी अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दो, हाँ वो तो अल्लाह ताला ने बचाना था, वो अल्लाह ताला बचा के ले गया। उस शबे हिजरत में हुसैन का बाप ही सोया बिस्तर पर, अल्लाह ने तो अपने नबी को बचाना था, हजरत अबू बकर सिद्दीक बच गए, पर बिस्तर पर कौन सोया उस रात, मैं तो हैरान। उमर कितनी अली की सुन लो, उमर कितनी अली की सुन लो, सिर्फ 20 साल, 20 साल का अली। उसे कहा जाए या रसूलल्लाह, अली लेटा है, और नबी को उस वक्त किस चीज की फिक्र है, एक ही फिक्र है शबे हिजरत जाने से पहले कि मैं लोगों की अमानतें दे जाऊं, मैं लोगों की अमानतें, अल्हम्दुलिल्लाह मैं किसी सफर पर जाता हूं सबकी अमानतें लौटा जाता हूं, किसी का एक रुपया भी नहीं रखता, मरकज के बारे में वसीयतें कर जाता हूं, लिखी पड़ी है, उसको उसका बता दिया, उसको उसका बता दिया, दो चार बंदों को भाई आपके कर देना, हज पर जाने से पहले सब खत्म, बहन भाइयों को भी एक चीज ही रखी, क्या जब जाना है तो सबको छोड़कर जाना है, पीछे दिल में ख्याल नहीं कि मैं आऊंगा तो फिर मैं आके ये करूं, आऊंगा क्या होता है, जब मिशनों में जाते हैं, जब चीजों को छोड़कर जाते हैं, फिर आऊंगा कौन, फिर तो गए सो गए, खुदा की राह में गए, फिर नहीं आए। ये उसे अन्य बंदों के दिमाग है, हम टेढ़े दिमाग के लोग हैं, हमें नहीं आपकी बातें समझ आती अहले दुनिया की, हाँ हमें अहले दीन की बातें समझ आती, हम किस्से सुनते हैं उधेड़ दिए जाने के, सबर के हौसलों के किस्से सुनते हैं, सुलह हुदैबिया का सबर देखा था उसने अपने नाने का, हुनैन और तब्बूक के मैदानों में देखा, जिसके अंदर बड़े बड़े सहाबा पीछे रह गए थे, वो मैदान उसे हुसैन ने देखा था, लेकिन मिशनों से समझौता नहीं किया, उसको पता था कि सब अल्लाह वाले और अल्लाह उसके रसूल के सिवा किसी की नहीं सुनते, बस फिर इनसे किनसे, फिर अल्लाह ने कहा नहीं, रजी अल्लाह व रजुआन, गलत इस्तेमाल करते हो रजी अल्लाह व रजुआन का, राजी हो गया किससे, उस अबू बकर से जो खुलाफा थे, उमर से, वही फिर अबू बकर के ऊपर भी मुसीबत आई, जकात देने वाले जब जकात नहीं दी और मुर्ताद हो गए, सारी दुनिया हजरत उमर भी पीछे रह गए, उन्होंने भी कहा ना बेज, अभी नबी अलैहिस्सलाम फौत हुए, हालात ठीक नहीं है, मैं आपको मशवरा देने आया हूं, तो नबी पाक हजरत उमर अबू बकर था ना, एक ट्विस्ट किया, नाम मारा जोर से हाथ, निकल यहां से कहते हैं, और जाहिलियत के जमाने में दिलेर इस्लाम पे पड़ गई मुसीबत, तो मुझे आके मशवरे देता है, चल अबू बकर तो एक नकेल भी है ना ऊंट की, वो भी नबी की लेकर आएगा, मैं अबू बकर हूं, नबी वाली, नबी ने ऐसे यार नहीं बनाया, यार ने कभी जिंदगी में सर नहीं उठाया, पर जब नबी के पीछे यार के ऊपर पड़ गई, यार ने हवास नहीं खोए, हवास नहीं खोए, उमर खो गया हवास नबी की मौत पे, हवास अगर किसी ने नहीं खोए तो वो अबू बकर था, हवास नहीं खोए किसी ने, सारे शिद्दत गम में आ गए, उसको पता था नबी दुनिया के अंदर से जाता है, उसने आयते ही वो पढ़ी, अगर मोहम्मद कत्ल कर दिए जाए या फौत हो जाए तो क्या तुम खुदा के दीन से फिर जाओगे, उमर कहता मुझे लगा आज ही आयते उतरी, पढ़ता मैं पहले भी था, पर आज जो तशरीह अबू बकर ने मौके पर आकर की है ना, बात मुर्शिद हकीकी होता ही वो है, मारे जोर का गुर्ज मौके पर, पहले चुप करके बैठा रहे, जब आ जाए ना किसी का नफ्स जेरे दाम, देखे हदफ पे आ गया, अब मारने का टाइम है, पहले समझाया तो क्या समझाया, पहले तो उनसे जाया हो जाती है, किसी को आप समझाएंगे ठीक है ना, तभी मुझसे लोग भागते कि ये फलानी चीज पे हमें तनकीद करता है, फलानी पे करता है, मौके पे करता है, ये कहता है वो कहता है, इसलिए फिर मैं भी लोगों से भाग जाता हूं कि जाओ दफा हो जाओ, तुम लोगों से मैंने मिलकर क्या करना है, वो मुर्शिद क्या जो पहले नसीहत करी जाए, पहले ही नसीहत पता है खाना खा रहे हैं, हमें कोई नसीहत फरमाए, मुंह तेरे चनवाले ते गोश्त बढ़िया, तेन नसीहत सोच रही पहले है स्वाद ले रहा, मेरी नसीहत तू की स्वाद लेना, दफला जरा तू खाना, नबी ने किसी जगह नहीं आता खाना खाते सहाबा को नसीहत की, खाने पे आ जाओ जी रोटी मंगा लो, हम दावत करेंगे सबको रोटी पे बुलाया, बुलाया था रसूलल्लाह ने सबको रोटी पे अपने रिश्तेदारों को,
کہ روٹی کری نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، دعوت ذوالشیرہ ہوئی، سارے اکٹھے ہوئے، نبی نے بلائے کہ میں اللہ کا نبی بن گیا ہوں، اٹھ کھڑے ہوئے سارے کھانا کھانے کے بعد، یہ بھی نہیں دیکھا بھی روٹی کھائی ہے، انہوں نے کہا آرام نہ بیٹھ، ادھر یہ تلی نے کہا ہم تیرے ساتھ ہیں، ابو طالب نے بلا لیے تھے سارے کہ میں روٹی کردا ہاں سارے دی، تو اتھے پہ آ کے پیار نہ گل کراں گے، بیٹھ کے پیار نہ گل، حق تے پیار، اللہ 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 اللہ، کس نے کہا حق اور پیار آپس میں ایک ہوتے ہیں؟ کس نے کہا حق اور بردباری اور یہ ساری، کس نے آپ کو اپنی پٹھی پڑھا دی؟ حق اور پیار، وہ حق ایک کڑوا، ایسا کڑوا کہ اندر نہیں جاتا، تھوک دیتے بڑے بڑے لوگوں نے، عقل مندوں نے حق تھوک دیا، تم چھوٹے سے ننے سے دو ٹگے کے آدمی کو حق کیا نصیب ہوگا؟ ہاں حق، حق کے نشے بھائی جان اور ہیں، وہ سولیاں ہیں، وہ نشہ دینا پڑتا ہے حق کا، بڑی مشکل سے حق کا نشہ چڑھتا ہے، عمریں لگ جاتی ہیں حق کا نشہ کرتے وقت، پہلے تو زبان پہ نہیں لگتا، یہ تھوک دیتا ہے پہلا، سمجھنا، بک بکا سوات کسیلا ہے، عشق والا مولانا پڑھتے تھے، مولانا کہتے تھے کسیلا ہوتا ہے کاشی حق، کوڑا بھی ہوئے تو اندر کے ساڑے، ادا ہی سابن ہوں جہاں منہ چاہے تھوک دینا ہے وہ سابن کی طرح، حق کس بات کو کہتا ہے؟ ہاں فرمایا ان کے ساتھ یہ کرو، پھر آ گیا پھر عمر کا دور، عمر بھی ڈٹا رہا، عثمانی دور بھی آیا، علی پہ پھر آئی مصیبتیں اس کے باپ کے اوپر آتی رہی، قرآن کو جو کردار مطلوب تھا نا حسین سے وہ یہی تھا، اور یہ کردار نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تیار کیا تھا، یہی کردار صحابہ کا تھا، یہی سارے اہل علم کا ہے، یہی آج تک جتنے لوگ اٹھے ہیں، جتنے لوگ حقیقی معنوں میں اٹھے ہیں، اور اٹھنے والا متقی ہونا شرط ہے، یہ یاد رکھنے میں نے اشارہ کیا، پھر میرا خطبہ ضائع ہو جائے گا، پھر کہتے ہیں فلاں کا نام لے لیا آپ نے فلانی جماعت کے امیر کا، اٹھنے والا بندے کا پہلا چیز کہ اس کے تقوی کی چار دھانگے عالم دھوپ پھیل چکی ہو، پھیل چکی ہو اس کے بارے میں، اور وہ معمولی نہ ہو، امام حسین کے علاوہ باقی اگر روکتے تھے وہ اٹھتے کہ کیوں وہ نہیں اٹھے، اس لیے نہیں اٹھے کہ وہ اس پائے کے آدمی نہیں تھے کہ اٹھ سکتے، کون مانتا تھا ان کو، کس نے رونا تھا؟ بعد میں عبداللہ بن زبیر بہت بری طرح شہید کیے گئے، ان کی لاش اوپر لٹکا دی گئی کئی دنوں تک، وہ ہے عبداللہ بن، 10 سال کے بعد عبداللہ بن زبیر نے نا ساتھ دیا، انہوں نے اپنی حکومت سارے لوگوں کو، وہ حکومت انہوں نے کیسے بنائی، انہوں نے امام حسین کو دو باتیں ایسی کہی کہ امام حسین نے جب سارا منظر اس طرح دیکھا عبداللہ بن زبیر کی طرف، تو آپ سمجھ گئے کہ یہ جو مکے میں اس وقت حاجی آئے نا، عبداللہ بن زبیر میرے گرد، یہ سارے حاجی بیٹھ جاتے ہیں، عبداللہ بن زبیر کو یہ دکھتا ہے کہ بننا تو میں نے ہے، کیونکہ جنگ بھی انہوں نے حضرت علی کے ساتھ کروائی تھی، حضرت عائشہ کی، یہ کہتے تھے میرا نانا ابو بکر صدیق جو ہے وہ ہے، تو میں بھی، میں ہوں، مجھے بھی بنایا خلیفہ، ان کا اپنا دل کرتا تھا، تو وہ پھر امام حسین کو پتا چل گیا کہ سازش یہ ہے کہ حاجی آئیں اور وہیں پہ مار دیں، کوفہ آنے ہی نہ دیا جائے امام حسین، تو آپ نے فوری طور پر اس وقت جو ہے اپنا حج تبدیل کیا، عمرے کا احرام، اور آپ چلے گئے، ابھی آپ جب بعد جانے لگے نا، تو عبداللہ بن عباس سے روکا، وہ ہاشمی تھا نا، وہ روکا اس نے، انہیں لگام پکڑ لی، انہیں کیا کی وجہ ہے، تو کیوں نہیں جانو ہڈا، میں تیرے سمے تیرے وال پھڑ کے روک لڑے حسین، اتنا سخت جملہ کہا امام حسین کے، متبرک بال جو تھے، زلفیں تھی آپ، میں تیرے والوں کو پھڑ کے روک لے، میں دیکھوں گا تو کدھر جانا ہے، نہیں فرمایا مجھے جان دے، نانا ابو خواب چاہے انہیں کہا چل حسین نکل اتوں، ایتھے نہیں رہنا تو، تیری یہ تھا نہیں، فرمایا میرے نانے نے بتایا تھا مجھے کہ ایک آدمی ایسا ہوگا جس کی وجہ سے خانہ کعبہ کی بے حرمتی ہوگی، میں وہ نہیں بننا چاہتا، اور پھر عبداللہ بن زبیر کی وجہ سے بے حرمتی ہوئی خانہ کعبے کی، کیونکہ آ گیا پھر انہوں نے دعویٰ کر دیا، حجاج فوجیں لے کر آ گیا، یزید نے کہہ دیا چڑھا دو اوپر سارے، ہاں جب عبداللہ بن زبیر وہاں سے جانے لگے، جب چلے گئے نا امام حسین، تو حضرت ابن عباس سے شعر پڑے، انہوں نے کہا کر انڈے دے، کیونکہ ہم تیرے کوئی رکن والا، تیرے رکن والا کوئی نہیں رہ گیا، چلا گیا وہ حسین ابن علی، اب دنیا نے تجھے ہی ماننا، پھر بھائی جان انہوں نے ان کو بھی نہیں چھوڑا، تو کیوں نہیں روتی لوگ پھر عبداللہ ابن زبیر کی شہادت پر، نا عبداللہ ابن زبیر اس مرتبے کا آدمی نہیں ہے نا، حالانکہ نبی پاک نے اس کے منہ کے اندر اپنی کھجور چبائی ہے، چبا کے اس کو گٹی دی ہے، یہودی کہتے تھے کہ مسلمانوں کے لوگوں عورتوں پر ہم نے ان کی شرمگاہوں پہ دم کر دیا ہے، کہ اب ان کے بچہ نہیں پیدا ہونا، جب ہجرت کر کے آئے مسلمان تو بچہ کسی کے نہ ہو، تو عبداللہ بن زبیر پیدا ہوئے ہیں، نبی علیہ السلام کی سالی بھی لگتی ہے تسمہ جو کھانا پہنچاتی رہی ہیں، تو بکر صدیق کے نواسے پیدا ہوئے ہیں، نبی علیہ السلام پورے مدینے میں خوشی منائی گئی، بڑی خوشی کی سب لوگوں نے کہ عبداللہ بن زبیر پیدا ہوا ہے، ہاں جی، اور یہودیوں کے منہ کو بند کیا اللہ تعالیٰ نے، تو نبی علیہ السلام نے اپنی گٹی دی جس طرح حسین کو دی، پر مرتبہ گٹی سب کو ہوئی ہے، گٹی سب کو ہوئی ہے،
ਪਰ ਹੁਸੈਨ ਜੈਸਾ ਮਰਤਬਾ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਲਿਆ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਗੁੱਟੀਆਂ ਤਾਂ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੋਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਪਰ ਗੁੱਟੀ ਸਭ ਕੋ ਹੋਈ ਹੈ। ਮਗਰ ਉਹ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਆਪ ਕਿਆ ਕਹਤੇ ਹੈ ਸਹਿ ਸੁਣਾਨਾ ਹੈ ਆਪਕੋ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਕਲਬ, ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਹੈ ਦਨੀਸ ਆਜ਼ਾਦ, ਸਿਆਸੀ ਮੁਸੇ ਇਖਲਾਫ ਲਿਖ, ਬਹੁਤ ਫਲਸਫੇ ਕਾ ਮਾਹਰ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਾਤਾ ਹੈ, ਅਖੀਰ ਫਲਸਫਾ ਔਰ ਇਕਬਾਲ ਔਰ ਫਿਜ਼ਿਕਸ ਔਰ ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਕਾ ਦਾਨਾ ਪੀਨਾ ਆਦਮੀ, ਓਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਉਸ ਜੈਸਾ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਿਆਨ ਕਰਤਾ ਜਾਤਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਬਿਆਨ ਕਰਤਾ ਫਲਸਫੇ ਕੀ, ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਦਜੀਆਂ ਉੜ ਜਾਤੀ ਫਲਸਫੇ। ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਮੌਲਾਨਾ ਕਾ ਵੀ ਆਸ਼ਿਕ ਹੈ, ਮੁਝਸੇ ਵੀ ਗੁਫਤਗੂ ਹੋਤੀ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਉਨਸੇ ਵੋ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕਭੀ ਕਭੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਮੁਝੇ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਉਨਸੇ ਕਹਾ ਥਾ ਕਿ ਆਪਣਾ, ਕਹਤੇ ਆਪਕਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਮੁਝੇ ਕਰਨੀ ਪੜੇਗੀ। ਜਬੀਨੇ ਸਾਹਿਬੇ ਮਾਂ ਇਰਤਕਾਜ਼ੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਲਕਬ ਦੇਖੇ, ਉਸੇ ਕਿਆ ਲਿਖਿਆ, ਹਜ਼ੂਰੀਏ ਕਲਬ ਕਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਤੇਰੇ ਹਾਂ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਔਰ ਦਿਲ ਨੇ ਫਿਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਦੇਖਾ, ਤੋ ਦੇਖਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਨਾ ਉਸਨੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਨੂਰ ਸੇ ਕੁਛ ਲਿਆ, ਔਰ ਸ਼ਾਇਰ ਬੜੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਰ ਬੜੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਸਮਝ ਗਏ ਨਾ। ਅਗਰ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਕੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਇਰੋਂ ਕੋ ਨਾ ਕਹਿਤਾ, ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਤੋ ਹੋਤਾ ਤੋ ਸ਼ਾਇਰ ਯਾ ਬਨਾਤਾ ਯਾ ਮੁਝੇ ਸੂਫੀਆ ਅੱਲਾ ਮੇਂ ਸੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਬਨਾਤਾ। ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਜੋ ਬਾਤ ਕਹਿ ਦੇਣੀ ਹੋਤੀ ਵੋ ਆਮ ਆਦਮੀ ਕੇ ਦਿਮਾਗ ਕੇ ਅੰਦਰ ਹੋ, ਪਰ ਅਸਲੀ ਸ਼ਾਇਰ ਥੱਕੇ ਥੁੱਕੇ ਸ਼ਾਇਰ ਨਹੀਂ, ਵੀ ਤੇਰੀਆਂ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ਾਇਰ ਬਹੁਤ ਛਾਤੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ, ਆਹ ਸੋਹਣਾ ਉਹ ਸੋਹਣਾ, ਇਹ ਬਕਵਾਸ ਹੀ ਆਤ ਹੈ, ਇਹ ਬੇਵਾਦ ਇਨ ਗੈਰ ਯਹੀ ਊ ਨਾ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਨੇ ਕਹਾ ਗੰਦੇ ਸ਼ਾਇਰ ਜੋ ਇੱਕ ਔਰਤ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਸ਼ੇਰੋ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕਰਤਾ ਮਰ ਜਾਏ, ਉਸੇ ਗੰਦਾ ਸ਼ਾਇਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਅੰਦਰ। 14 ਸਦੀਆਂ ਲਗਾ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਦਿਆ ਲੋਕੋ ਕੋ, ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਸ਼ਾਇਰ ਪੈਦਾ ਹੋਆ, ਯਾਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਹਸਾਨ ਬਿਨ ਸਾਬਤ ਥੇ, ਬੜਾ ਕੁਛ ਹੁਆ, ਪਰ ਫਿਰ ਜੋ ਕੌਮ ਕੋ ਜਗਾਨੇ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਇਰ ਆਇਆ ਨਾ, ਉਹ 14 ਸਦੀਆਂ ਲਗੀ, ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਆਇਆ, ਉਹ ਵੀ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿਤਾ ਨਬੀ ਲਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਮਿਸਾਲ ਆ ਚੂ ਦਰ ਕੁਲ ਹੁਵੱਲਾ ਦਰ ਕਿਤਾਬ, ਆਪ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਮਾਰੀ ਉਮਤ ਕੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਮੇਂ ਕੁਲ ਹੁਵੱਲਾ ਹੁ ਅਹਦ ਕੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਆਪ ਕੁਲ ਹੁਵੱਲਾ ਹੁ ਅਹਦ ਹੈ, ਦੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਹੈ ਹੁਸੈਨ, ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਵੀ ਸੂਰਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਕੁਲ ਹੁਵੱਲਾ ਹੁ ਅਹਦ, ਅੱਲਾਹੁ ਸਮਦ ਲਮ ਯਲਿਦ ਵਲਮ ਯੁਲਦ ਵਲਮ ਯਕੁਲਹੁ ਕੁਫ, ਸਵਾਲ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸੂਰਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ, ਨਾਸ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ, ਮੁਨਾਫਕਾਂ ਦਾ, ਨਹੀਂ ਆਪਣਾ ਕਿਤੇ ਹੈ, ਯਾ ਅਯੁਲ ਕਾਫਿਰੂ ਲਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ, ਕੁਲ ਹੁ ਅੱਲਾਹ ਹੁ ਅਹਦ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਆਇਆ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਇਸ ਲਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੋ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਕੁਲ ਹੁ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕਰਤਾ ਥਾ, ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਉਸਕੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖਾ ਹੈ 50,000 ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਉਤਰ ਆਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੁਲ ਹੁ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਦੌੜ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਸਾਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਰਲ ਕੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਨਬੀ ਵੀ ਅਲੱਗ ਪੜ੍ਹੇ, ਸਹਾਬੀ ਅਲੱਗ ਪੜ੍ਹਨ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਪਿੱਛੇ ਅਲੱਗ ਪੜ੍ਹਨ, ਤੇ ਉੱਤੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅਲੱਗ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੂਰਤ ਆ, ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਆ, ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਆ। ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਜਾਣੇ ਉਹਦਾ ਕਿੰਨੇ ਕਰੋੜਾਂ ਅਰਬਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਉਹਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕਿਹਨੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਰਾਤ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੋਨਾ, ਵੀ ਤੇਰਾ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇਰਾ ਜਨਾਜ਼ਾ, ਮੁੱਤਾਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਣਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜੀਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਹੋਰ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ, ਆਹ ਨਮਾਜ਼ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਉੱਥੇ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਕਿਸ ਇਸ਼ਕ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਫੁਰਸਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਦਿਨ 'ਚ ਕਿ ਤੂੰ 10 ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮ 'ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹ ਲਵਾਂ, ਅੱਲਾਹ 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 ਯਾ ਹੁਸੈਨ, ਜਬੀਨੇ ਸਾਹਿਬੇ ਮਾਂ ਇਰਤਕਾਜ਼ੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਮੱਥਾ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਮੱਥਾ ਰੱਖ ਦਿਆਂ, ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੱਥੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਦਮੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੂਰ ਇਕੱਠਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਉਸ ਵਕਤ, ਜਬੀਨੇ ਸਾਹਿਬੇ ਮਾਂ ਇਰਤਕਾਜ਼ੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ, ਜਹਾਂ ਪੇ ਮੋਹਰੇ ਤਹੱਫੁਜ਼ ਹੈ ਸਜਦਾ ਏ ਸ਼ਬੀਰ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਬਲਕਿ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਮੋਹਰ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ ਤਹਫੁਜ਼ ਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੀਨ ਦਾ ਤਹਫੁਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆ ਗਏ, ਇਹ ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਮੋਹਰ ਇਧਰ ਪੜਤੀ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ, ਕਹਤਾ ਉਧਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾਈ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਗਾਈ, ਜੋ ਸਜਦਾ ਥਾ ਵੋ ਇਮਾਮ ਐਸੇ ਮੋਹਰ ਲਗਾਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਕਹਤਾ ਜਬ ਕੁਰੇ ਆਪ ਸਜਦੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਵਕਤ, ਹੈ ਜ਼ੋਰ ਕੇ ਵਕਤ ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਤੁਝੇ ਜਜ਼ਾ ਦੇ, ਤੂੰਨੇ ਜੰਗ ਕੇ ਵਕਤ ਮੁਝੇ ਨਮਾਜ਼ ਯਾਦ ਦਿਲਾਈ, ਬੁਸ ਮਾਮਾ ਵੋ ਇੱਕ ਸਜਦਾ ਖੁਦਾ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਇੱਕ ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਲਮੇ ਨੂਰੋ ਬਸ਼ਰ ਮੇਂ ਜਿਸਕੀ ਨਜ਼ੀਰ, ਕਿਤਨੇ ਸਜਦੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਲਮੇ ਨੂਰੋ ਬਸ਼ਰ ਮੇਂ ਜਿਸਕੀ ਨਜ਼ੀਰ, ਇਹ ਵਹੀ ਸਜਦਾ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਵਾਪਸ ਕੀਆ, ਜੋ ਸਜਦਾ ਆਪਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਨੇ ਕਾ ਲੰਬਾ ਕਰਾਇਆ ਥਾ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਉਧਾਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਕਿਸੇ ਕਾ,
آپ کا ادھار نہیں رکھنا پیار کرنے والوں کا امام حسین، پیار کر لے شفاعت کے لیے اللہ سے کہہ دیں گے آپ کے لیے کہ ان کو بھیج دے میرے ساتھ جنت میں. امام حسین کسی کا ادھار نہیں رکھتے، اس کا نانا بھی کوئی قرضہ نہیں رکھتا تھا. وہ سجدہ جس کے لیے عالم شہود بچھا، کہتا اللہ تعالیٰ نے کائنات بنائی تو اس لیے بنائی کہ ایک سجدہ چاہیے ایسا. وہ سجدہ جس کے لیے عالم شہود بچھا، وہ سجدہ جس کی تمنا میں جل گئے کئی طور، جس کی تمنا میں جل گئے کئی طور. کہتا بندے تھے صوفیہ خیر عبادت کرنے والے راہب اور بڑے بڑے لوگ تھے، کہتا وہ طور تھے اپنی طرف سے، ان پہ اللہ کی تجلیاں پڑتی تھی، ان کے دلوں پہ تجلیاں پڑتی تھی، انوار کی بارش ہوتی تھی کہتا ان کے اوپر، ان کے دل خدا کے نور کی طرح کے بنے ہوئے. وہ کہتا ایسے بندے تھے کہ وہ طور بن گئے تھے، کہتے تھے اللہ ہم پہ تجلیاں علم، اپنے علم اور رحمت کی ڈال. کہتا وہ طور تھے، مگر وہ طور اس حسرت میں جل گئے کہ ہم بھی ایک ایسا سجدہ کریں جو حسین جیسا سجدہ ہو جائے. وہ سجدہ جس کے لیے عالم شہود بچھا، وہ سجدہ جس کی تمنا میں جل گئے کئی طور، وہ سجدہ جس میں ہے معراج مصطفیٰ کی جھلک، وہ سجدہ جس پہ فدا قلب جبریل کا نور، قلب جبریل کا نور. بہت بڑا ہے وہ سجدہ، بہت بڑا ہے بے شک، مگر کہاں گیا اس ذکر میں قیام حسین. اللہ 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 اللہ، کہتا سجدہ جب آخر میں کیا امام حسین نے، سر کاٹا گیا. وہ تو بات ٹھیک ہے، سجدہ اتنی بڑی بڑی بات ہے، پر سجدے سے پہلے جو امام حسین کھڑے رہے باطل کے سامنے، وہ کہاں گیا؟ وہ کہتا قیام، سجدے سے پہلے قیام آتا ہے نا. کہتا قیام بیوقوف، سجدہ دیکھتا ہے امام حسین کا، اور سجدہ وہ ہے جس کے لیے دیکھ کتنے مرتبے ہیں کہ جبریل اور عالم نذیر میں اس کی پریشانی ہے. بہت بڑا ہے وہ سجدہ، بہت بڑا بے شک، مگر کہاں گیا اس ذکر میں قیام حسین. او سوال پاتا انہیں سارے بندیاں دے وچ بیٹھ کے، انہوں نے کہا چھڈو شیعہ، تسی کہنے سجدے چ امام حسین نے سر کٹایا، تو اس کا نہ سجدہ ہی کر دے نہ قیام کر دے، اس کا امام حسین نے مشرا بیڑا کر کرتا شیعہ سارے نے رل کے. تھوڑی میں خبر لینی ہے، پر ذرا ٹھہر کے لینی ہے، سمجھ گئے نا. تے آڈا تو میں ایسا بوجھا پٹھنا تھوڑے فرقے کا، تھوڑا پتہ لگ جائے گا کہ تسی امام حسین جو ظلم تسی کمایا کسی نے بھی نہیں کمایا. بہت بڑا ہے وہ سجدہ، بہت بڑا بے شک، مگر کہاں گیا اس ذکر میں قیام حسین. نثار قوت بازو پہ جس کی ضرب کلیم، ضرب کلیم. کہتا آپ نے جو اس وقت قیام کیا، آپ کے بازو اس قدر مضبوط تھے کہ حضرت موسیٰ کے پاس بھی جو ڈنڈا تھا نا فرعون کو پھیرنے کے لیے، وہ بھی اس کے اوپر قربان ہو جائے. فرعون کو پھیرنے کے لیے جو ڈنڈا تھا وہ بھی قربان ہو جائے، وہ بھی ہلکا نظر آتا ہے آپ کے ہاتھ کے سامنے. وہی قیام حقیقت میں ہے قیام حسین. کہتا وہ قیام جو ہے نا، وہ امام حسین کا پیغام ہے جو اس نے قوم کو دیا کہ کھڑے رہو، کھڑے ہونے کا جذبہ، تن من دھن دولت پیسہ قربان، اپنی جوانی، اپنا روپیہ، اپنی قابلیت، اپنی صلاحیتیں اپنے نبی کے دین کے لیے نوجوان قربان کر دیں. بیویاں رکھی ہیں، بچے ہیں، سو رہے ہیں، بستر ہم بستریاں اور کتے کتیاں لگے ہوئے ہیں، نیانے تے نیانے جمی جا رہے ہو، سارا جہان بھر دیا انہوں حرامزادوں نے، اور کفار دیکھ دیکھ کے کہتے ہیں یہ مسلمانوں کے چھوکرے. ٹک ٹاک پہ جا کر دیکھ لے، جس طرح بھی کسی سے مشہور ہوا جاتا ہے نا، وہ مشہور ہونے کی کوشش کر رہا ہے کہ میری راتوں رات وائرل ہو جائے، ہر وہ حرکت جو اس کو انسانیت کے شرف سے گرا دے اور حیوان شرمندے ہو جائیں جس کو دیکھ دیکھ کے. کوئی اپنی بیویوں کو سال لٹا کے لائیو چلا رہا ہے ٹک ٹاک، کوئی سامنے لا کے ہم بستریاں کر رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہے ہیں کہ ہم کسی طریقے سے مشہور ہو جائیں. اے ابھی مشہور ہویا امام حسین، شہرت انہوں بھی ملی پر گم ہو کے ملی، گم ہو کے ملی. اس طرح کا گم ہوا، روح تو جبریل لے گیا نا نکال کے، روح تو جبریل لے گیا نکال کے، بدن کا نشان نہیں، بدن کا دنیا کے اندر نشان نہیں. روضہ انور کہاں بناتے؟ وہ دو چار کوئی بوٹیاں امام حسین کی رکھ دی تھی، سر کاٹ کے کہیں لے گئے، دس گھوڑے ادھر چڑھا دیے، دس ادھر چڑھا دیے، ابھی بھی دل نہیں ٹھنڈا ہوا. سر کاٹا تھا جو بھی کیا تھا، ابھی دل ٹھنڈا نہیں ہوا. اور پھر دل ٹھنڈا نہ ہوا اور اس کے خیام کو آگ لگا دی، اور 72 خیمے جل رہے تھے اس وقت، ایک نہیں دو نہیں،
औरतें बाहर खड़ी हो गई, क्याम को आग लग गई, बीबियां परेशान होकर खड़ी हो गई, सॉरी बाहर। मैं तो जैनब पे हैरान हूं, रुबाब पे हैरान हूं। यहां तो मर जाए किसी का, बंदे बेहोश हो जाते हैं, ना वो बेहोश हुई ना वो कहीं गई। मैं कहता हूं उम्मत को अगर माओ को सबक लेना है तो जाके उनसे सीखे ना, जिनके बच्चे सामने एक बच्चा नहीं मरा, आई थी बच्चों के साथ, गई खाली कोखे जाड़ के, जिसकी मांग भी उजड़ी और है सलाम तुझ पर है मेरी बीबी, कि जिसकी एक ही वक्त में मांग भी वो कोख भी उजड़ी और मांग भी उजड़ी है, एक ही वक्त में पुत्र भी मर गया सुहाग भी मर गया दोनों, लेकिन ले फिर एक नहीं तीन तीन बच्चे लाए मेरे रुबाब के, तो मैं हौसले पे हैरान हूं। बच्चा भी वो जो पा रहा है, दिल था रुबाब का, मैंने शेर लिख के भेजा, वो मैं उस वक्त मरसिया पाया था इमाम हुसैन का, मेरा दिल फट गया, बच्चा भी वो तीर महाराज उस जालिम ने है, बच्चा था जो बाप का है? बच्चा जो था रुबाब का, और बच्चा भी वो जो पा रहा है, दिल था रुबाब का, मेरा दिल फट गया। कई घंटे के बाद मैंने लिख के भेजा कि चलो पता नहीं इन लोगों में कोई आदमी होगा शायद जिसका मेरा मिजाज एक होगा, वो समझेगा उस्ताद जी तड़प के ख्याल लिख के, कभी मैंने शेर लिखी है बच्चा, आखिर मैंने अपनी लिखी हुई चीजों में से दो एक शेर की आपको, मैं जिंदा ना रखूं तो इमाम हुसैन को अपने दिल के अंदर पहले मैंने रखना है तो रहेगा। दो बंदे हम होते थे, मैं और मेरा उस्ताद, जो हर साल हम बैठ कर आपस में रात को शाम को, मैं मुमन को इस मजलिस बैठ के मजलिस करते थे हम दोनों, मैं कुछ शेर उनको सुनाता, फिर वो रात 12 एक बज जाना, मौलाना साहब ने कहा चल काशफ तूने, मैंने रो लिया कुछ इमाम हुसैन को, ये आंसू जो हमने तोहफे के अंदर भेज दिया, चलो हमारा ये। और 10 को मौलाना साहब कहीं नजर नहीं आते थे, अपनी इबादत करते थे, गुम हो जाते थे, हलवे खा रहे हैं, घर में टीवी देख रहे हैं, न्याजें बट रही हैं, है? मैं तो खाना नहीं खाता 10 दिन ऐसा, जिस खाने के अंदर से मुझे, ये मेरा इमाम इन दिनों में सड़कों पर फिरता था, वो कह रहा खिलाफत कायम करनी, निज़ाम खुदा का लाना है, रात को मेरे साथ शिया थे 9 की रात वो खाना खा रहे थे, पुरानी बात है, पीस खाए, मुझे कहा आप भी खाना खाएं, रात 2 बज गए, बड़े अमीर कबीर शहर के लोग थे वो, सियासी उनका बैकग्राउंड था, तो बैठे हुए ना, मुझे कहता आप खाएं, मैंने खाने कहा आप खाएं बस, वो काफ़ी देर के बाद पूछता है खाना शाना खा के आपको भूख नहीं, तो मैंने अपने दोस्त बिलाल को कहा कि कुछ खाने के लिए लेकर आओ, हम बाजार से कुछ खा लें, क्योंकि इतनी रात की भूख लगी हुई, हम फिर रहे 9 की रात को, तो मुझे कहता है कि कुछ, मैं कहता हमने खाया आपने क्यों नहीं खाया, मैंने कहा नहीं मुझे शर्म आती है ये सोचकर भी इन दिनों के दिन इमाम हुसैन के पास कोई चीज़ खाने के लिए नहीं थी, मेरा इमाम भूखा था, मैं किस लिए सिर्फ फिर रहा हूँ, थोड़ा उसको कुछ शक्ल, ये शरबतें पीते फिरते हैं, सबीले लगा रहे हैं, हैं रोटियां बांट रहे, भूखा इमाम हुसैन फाके करो मरदे नहीं तुसी अगर रोजे नहीं रखने। वही क्याम हकीकत में है प्यामे हुसैन। फिर पढ़ता हूं, बहुत बड़ा है सजदा, बहुत बड़ा बेशक, मगर कहां गया इस जिक्र में क्यामे हुसैन, नसार कुवते बाजू पे जिसकी जरबे कलीम, वही क्याम हकीकत में है प्यामे हुसैन। नमाजियों और तबलीगियों और जमात इस्लामियों, इस सस्कार की नमाज पढ़ो सारे गल के, बारिश नहीं हो रही, अमीर जमात पढ़ाएंगे, तहरीक इस्लामी वालों, तंजीम इस्लामी वालों, अंदर से नासमी बाहर से खिलाफ से राजदा, बू आती है तुम्हारे अंदर से, और बू भी इतनी बदबू, थोड़ी सी होती मैं बर्दाश्त कर लेता। नमाजियों सुनो, सजदों में सोना जाना कहीं, उठो के सिर्फ बका सुन्नते इमाम में है, रुकूओ सजदाओ तस्बीह में नजात नहीं, नजात है तो सरफराजिए सरफराजी और क्याम में है। नमाजियों सुनो, सजदों में सोना जाना कहीं, उठो के सिर्फ बका सुन्नते इमाम में है, रुकूओ सजदाओ तस्बीह में नजात नहीं, नजात है तो सर अफराजी व क्याम में है। अदरीस आजाद हैं आप, यार हमें क्या सुनाना चाहते हैं आप, हमें क्या पढ़ाना चाहते हैं, इनके खुतबे जब भाईजान, उनके पास फौजें हैं, पूरी फौजें नसब की, और वो फौजें ऐसी नहीं, कुछ फौजें होती जिनके पास लाल, वो भी हमके पास सियासी ताल्लुकात और एजेंसियों से ताल्लुक है उनके, वो जिसको चाहे उठा ले। मौलाना पे केस नहीं कर दिया था, किसको पता रात को हमारे मौलाना साहब को कब कौन पकड़ के ले गया, ये तो जुमे सुनते हैं, सुन सुन के चले जाते हैं, लोगों को क्या पता कि वो कहां कहां गए हैं, है जी। अल्लाह के बंदो, उनके पास फौजें अदारे हैं, आपको तो फोन करना पड़ता है ना,
कि जनाब मरकज का फलाना काम रहता है करा दे। आपको तो फोन करना पड़ता है, आपकी तो आंखें अंधी हैं, आपने तो आते जाते इसको अपना कभी घर ही नहीं समझा। वो लिखते हैं ग्रुप बनाया हुआ है कि उस ग्रुप के अंदर इन्होंने ये जो डोनेशन पार्टी मरकज की वो लोगों को याद कराती, एक एक हराम खोर है उसमें खाता पीता, लेकिन वो कहते आवाजें कहां से रखें ऐसे तालिब इल्म लाके, हम वो तनख्वाहें मांगते हैं, आपके घरों के दो दो लाख खर्चे हैं, वो कहते हैं हमें 50 भी नहीं आप देते, आप हमें 20,000 रुपये रखना चाहते हैं। किसने करनी भाईजान, कौन आदमी इस दीन को चलाएगा? आपकी याशियां मुके तो फिरी, वो जी बेटे की दवाई लेनी, इधर देनी शुरू कर, मैं देख रहा तेरा मुंडा किदा बीमार होता, पर तेरा किदा तो ही नहीं चंगा, अल्लाह को कह दे कि मेरे लड़के को बीमार ना करी, मुझ पर कोई आफत ना आई, मैंने पैसे उधर भेजने, लौटा दे लड़के का बुखार अभी इसी वक्त। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। इमाम बुखारी अंधे हो गए थे बचपन में, 6 साल की उम्र में मां लेके हरम पहुंच गई, उन्हें क्या बनाना तेरा आलमे दीन में, किदा हरम दे विच में तेरे मैं अपना पुत लै आई हूं, अन्ने नूं दीन सिखाना मैं लैके फिरदी फिरूंगी बुढ़ापे दे विच। रात इब्राहिम अलैहि सलाम ख्वाब में आ गए, कहता अल्लाह ने तेरे बेटे की बिनाई वापस कर दी। वो बुखारी फिर बुखारी बन गया, वो मुल्कों मुल्कों घूम गया, सही बुखारियां पढ़ते फिरते, और अल्लाह बोल देता आप आंखें गई वापस आ जाए है। अली आया हजूर के सामने, बस इस तरह करके नबी अलैहिस्सलाम ने अपना लुआब लगाया, अली की आंखें सीधी हो गई। अली ने कहा या रसूल अल्लाह जहाद को तो जाता हूं, अखा का की करना जे, जानता था मिजाज रसूल को। रसूल ने कहा यह बात कहां लगाया लाभ, क्या था लुआब में, पूछे डॉक्टरों से जाके क्या था उस नबी को, यहां लुआब, यहां कोई मेडिकल की कंपनियां खोल ली, और तस्वीरें बनाने वाला वो, असर रखने वाला वो, शहर बनाए वो। जब गोली पे यकीन हो गया तो खुदा का यकीन उठ गया, बस इस जदीद मेडिकल ने आपको पागल बना दिया, मुफलसी के रोने रोते रहते हैं, और जो अपना फर्ज है वो आपने कभी अदा नहीं करना। हमारा तो जुमा लिख के हमें नहीं देने वाला, प्रिंट आउट ही निकालना हो तो अब्दुल मनान आके बड़ी मुश्किल से निकालता अपनी नौकरी से भाग भूक के आके, तब लेट आता हूं, लोग यहां पे लेट आके बैठते हैं, तू कभी आके पहले बैठा, मैं देखा तू सेनू की जुमा तैयार करना। अल्लाह के बंदे मेरी मुश्किल होती कि मैंने अपने लिए कुछ चीज तैयार करनी है, कोई बनानी है, उसका प्रिंट ये देखें, वो लिख लिख के जुमे वायरल करते हैं, क्या पढ़ाओ सारे इदा करो। तो भाईजान कोई बात नहीं, इमाम हुसैन के पास ना कासमे ना लश्करे ना समाने ना फौजे, ना इमाम हुसैन के पास समान ना लश्कर ना कुछ हो, ये पहली तन्हाई है इमाम हुसैन की, अभी आप शहीद नहीं हुए, करबला से पहले इमाम हुसैन के पास ना लश्कर ना समान ना फौज कुछ भी नहीं था। जब करबला उतर गए और फिर इमाम हुसैन अकेले रह गए तो सारे शहीद हो गए, आप अकेले अब रह गए थे, आप अकेले रह गए। अल्लाह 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 अल्लाह, मैं तो कहता हूं जिगरा हुसैन तेरा, जिगरा तेरा हुसैन अकेला रह गया। करबला में यार साथी हो तो बंदा डरता किसी महाज में दाखिल हो जाता है, और तेरे नबी के साथ भी अबू बकर था जब उस आखिरी रात को वो निकला है, पर एक वक्त आ गया फिर वो अकेला ही रह गया। हुनैन के अंदर भी नबी अलैहिस्सलाम का एक दूसरा चाचे का बेटा था, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्न अल अरसा था। बदर ओहद के अंदर भी जब नबी अलैहिस्सलाम पे तीर बरसाए, लोगों ने सहाबा ने कट कर लिया नबी अलैहिस्सलाम के पास, कभी बताऊंगा भी हुजूर ने ओहद पर किया क्या, हुआ क्या ओहद से, क्यों प्यार है। नबी भी किसी वक्त में तन्हा नहीं था, है ताइफ में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़ैद बिन हारिसा था जो हुजूर को उठा के ले आया था, पर एक वक्त हुसैन पे फिर ऐसा आया, फिर आई कोई ना, पीछे औरतें और बच्चे, आगे सारा खत्म, ना कासमे ना अकबरे ना अब्बासे, चल पुत्र दा हौसला हो गया, कासम भाई दा हौसला हो गया, अब्बास यारा वर्गा यार सी ते भाइयां वर्गा भाई सी वो भी गया। दो तन्हाई आई इमाम हुसैन ने, दोनों तन्हाइयां बर्दाश्त कर गया। उसने कहा नहीं, महाज पे रहना है, हालात किसी तरह के भी हो जाए, आपके ऊपर कोई क्यामत आ जाए, आपने पीछे दे जुए खून सर से गुजर ही ना जाए, क्यों आसा ने यार से उठ जाए क्या है? ये इमाम हुसैन है। आप भाईजान छापे, लोग जो मर्जी छापते, फिर कैसा छापा है आप देखे तो सही, कैसे छापा है? मैं कहता हूं प्रिंट बना के टाइटल तैयार करके मेहराब बनाई, मेहराब दे विच एक मिंबर बनाया जो रसूला का मिंबर नहीं, ये याद रख लें, ये जो मिंबर है ना 14 सीढ़ियां वाला मिंबर बनू मैया का, यह तुहाड़े नबी का मिंबर कोई नहीं, मस्जिद नबी च पिया, 3 सीढ़ियों वाला तुम्हारे नबी का मिंबर था, बस उसको आग लग गई, मुआविया ने हटाने की कोशिश की, जमीन गड़गड़ाई अपनी जगह पर, छोड़ दिया, इसने शाम ले जाना चाहता था, बाद में उसको आग लग गई।
ये बना के मिंबर, ये मिंबर वाकई मिंबर रसूल है। मैं कहा आई मिंबर झूठ बोल रहा है, बाद चो बने हमें कहानियां सुनाते हैं। मैं इस दफा जब गया उसमें, जब नबी अलैहिस्सलाम के रोजे के पास गया, पढ़ रहा था मैं कोई नबी अलैहिस्सलाम की शान में कुछ चीजें पढ़ रहा था, अपने दिल को गरमा रहा था, दुरूद व सलाम पढ़ रहा था नबी अलैहिस्सलाम, अल्लाह को कहता था तेरा नबी अगर होता तो मैं उसे दुआएं करवाता, हैं वो तेरा नबी अब होता मैं उसे कहता मेरी मगफरत की दुआ कर, दरवाजे पे आया तेरे नबी ने कभी किसी को नहीं मोड़ा, मैं तेरे नबी के दरवाजे पर, तू बैठा तू तो है। अबू बकर सदीक कहता था नबी का अल्लाह जिंदा है, अगर नबी का अल्लाह जिंदा है तो मैं तेरे नबी के जवार में हूँ, तेरे नबी के पास बैठा हूँ, मुझे बख्श। मुझे एकदम पता नहीं क्या हो गया, ऐसे लगे मुझे कि घोड़े भाग रहे हैं मस्जिद नबी के अंदर, बांध दिए गए हैं, अजान बंद हो गई, अंधेरा गुप हो गया एकदम ही, वो मुझे पता नहीं क्या हो, मैंने एकदम देखा, मैंने ऐसे लगे कि ये कोई दुआएं भूल गई कान, इस तरह मस्जिद नबी वीरान नजर आए मुझे, मस्जिद नबी वीरान नजर, हर्रा हर्रा मदीना उजड़ रहा है, रसूल्ला के रोजे पे कोई नहीं रह गया, चीखो पुकार साहबा की बेटियों की आवाजें आती हैं, कत्ल हो रहे हैं साहबा नबी के दाएं बाएं, नबी के बाद फिर एक करबला के बाद एक और करबला मदीना हुई, फिर करबला मक्का हुई, हाँ जी करबला पे करबला है हम सीधा रास्ता, करबला करबला है? एक करबला हुई हुसैन के बाद, हुसैन ने जाते वक्त कहा मैं सहराओं में भुगत गया हूं, अब तुम इन हुक्मरानों को भुगतो, आ रही गजा की और सबकी, बैठे हैं हुक्मरान, ये उन हुक्मरानों से रियाल लेके लिख देते हैं, एक लफ्ज नहीं कोई रैली, रैली क्या निकालनी अपने मुल्क में, रैली निकाली क्या निकाली, ये दुनिया का बदतरीन झूठ है कि अपने मुल्क में आप रैली निकाले, आप रैली की रैले भी निकाल लेना, कराची भी रैली बड़ी सी, फलाने भी रैली बड़ी, सड़क बंद करके रैलियां ही बननी है, रैली कोई चीज नहीं है, कोई चीज नहीं है जी, एहतजाज कोई एहतजाज, ये काफरों ने बनाया कि गुस्सा चढ़े तो एहतजाज करके घरों में वापस चले जाओ, जिसको पखाना पेशाब आ जाएगा वो शाम को चला जाएगा वापस, जिसको शहवत आ जाएगी वो भी चला जाएगा, इसलिए रैली कितनी देर रहती है, हैं? धरना तो इमरान खान भी दिन को नहीं दे सका, वो भी रातों को ही देता था, जब सारे खा पी के तमाशबीन इकट्ठे हो जाते थे फिर वो आ जाता था, और आप उसको कहते थे हक का सीधा रास्ता, ऐसा कोई नहीं भाईजान, ठीक है ना, जरूरियात जब को आपको हाजात होनी है आपने बाग भूख जाना उन चीजों के अंदर, समझ के पीछे फोन आए ना अम्मी तबीयत खराब पहुंच, ठीक है ना, आपको मोबाइल है वो चले जाएगा, इमाम हुसैन का भाई रास्ता मुश्किल है, हाँ ये है कि सुनकर दिल को गर्मा लो, कोई अपने अंदर गर्मी बच जाए, शायद मरते वक्त कलमा शरीफ नसीब हो जाए, शायद इमाम हुसैन कह दे कि मेरा जिक्र सुनते थे दो दो घंटे बैठ के, ये दीवाना एक बोलता रहता था, ये पागल बैठे सुनते रहते थे, उन्हें कह देंगे कि चंद दीवाने बैठे रहते थे यार सुल्ला आपके पुत्र की बातें करते थे, आप आलम रवा में, जब मैं तो जब उसे रवायत पढ़ता हूँ ना भी, नबी अलैहिस्सलाम को आपकी हालत खराब हो गई और आपके सर मुबारक पे देखा साहबी इब्ने अब्बास ने, मेरा तो दिल ही और तरफ को चला गया, ये तो रसूलुल्लाह थे, हजरत फातिमा को जब खबर मिली होगी तो क्या क़यामत आई होगी वहां पर, अल्लाह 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 अल्लाह, मेरा तो दिल ही खत्म हो गया, मैंने थोड़ा सा ही सोचा करीब था हार्ट अटैक हो जाता मुझे, करीब था मुझे हार्ट अटैक हो जाता, मैंने खुद ही सोचना बंद कर दिया, बाहर निकल गया मैं फौरी तौर पर, मैंने कहा नहीं मैं इस तरफ नहीं सोचूंगा ज्यादा, थोड़ा सा ही सोचा मैंने, मैंने कहा अल्लाह के नबी को तो भाई को खबर पहुंचती और होती बेटे के मरने की, बाप को और नाने को और, माँ को जब खबर हो जवान पुत्र की मिलती कि पुत्र राहों में मार दिया गया एक्सीडेंट हो गया, ये तो टोटे टोटे ही कर दिए, बीबी फातिमा का दिल दुखाया, अल्लाह के नबी ने फरमाया जिसने फातिमा का दिल दुखाया वो रोई होगी तो रसूल्ला रो पड़े होंगे, हालांकि इस रवायत से आप ये देखें इनके मुंह पे लानत पड़ती है, ये जो फलसफा सुनाते हैं कि इमाम हुसैन तो जन्नत में चले गए थे नबी पाक क्यों रोए फिर, यह सवाल है कि हजूर तो कहते हैं खुशी हम शादी जिंदा होता है शहीद जिंदा हो जवेद हम उसका मातम नहीं करते भी, नबी पाक ने सकाल दा नहीं पता, हजूर पाक साहबा इकट्ठे कर दे कहते भाई शहीद हो गया अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मुंडे शहीद होना, सवेरे सारे दावत करो रोटी मंगाओ पका के खाइए सारे जाने भी मुंडा मेरा शहीद हो जाना, भाई शहीद का मरतबा बहुत बुलंद है बिलगैर साहब तो जन्नत वो पहुंच गए होने, ना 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 पहुंचा नहीं हुसैन वहां पर, वो नहीं पहुंचा वहां वहां पर, ठीक है ना, वो तो अल्लाह की बारगाह में उसकी रूह को ले गए, हजूर को पता चला मेरे पुत्र नहीं पहुंचा, उन्होंने बताया आपके पुत्र के पहुंचने का क्या मुकाम है, फरमाया वो कब्र में नहीं उतारा गया, फरमाया कब्र किसकी बनाए या रसूलल्लाह, कब्र किसकी बनाए, वो तो मिट्टी में मिट्टी हो गया बेचारा, अल्लाह के नबी का दिल फट गया, अश असा अकबरा, और लिखी भी इसकी शरा
حافظ صلاح الدین یوسف ناسوی نے تنقیح الرواء کے اندر، یہ میرے پاس ادھر پڑی ہوئی عربی زبان میں لکھی ہے کہ یہ روایت بالکل صحیح ہے، وہ ناسوی جو یزید کو رحمۃ اللہ علیہ لکھتا ہے اس نے یہ لکھی ہے، اور حضور نے کہا، حضور پاک نے اللہ سے کہا میرے پتر کا زمین پر خون واپس کر کے اس شیشی میں ڈال دے، کربلا میں میرے بیٹے، کسی صحابی کا خون کٹھا کیتا ہے، حمزہ کا کیا، ہو جی سارے شہید ہوئے، دس نا، پھر اس عثمان دا خون پایا حضور نے، منیا میں شہید ہے، اے سمر نو شہید کیتا اور علی نو کیتا، پایا کسے دا خون نبی پاک نے نہیں پایا، ایک پھر اس ادا ہی کٹے گئے، حضرت حمزہ بھی ایسے ہی مارے گئے، وہ بھی لاش کٹری میں آئی، پر خون نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پتر کا اکٹھا کیا، سمجھ گیا نا، اس لیے بھائیو سنت رسول ہے امام حسین پہ رونا، اس کا اجر ملے گا، اور روتے وقت بس انا للہ ہے جب یاد کرے تو انا للہ ہے و انا الیہ راجعون، بس بار بار حضور نے کہا جب ہاتھ سے کوئی یاد کرے تو یہی پھر پڑھے کہ انا للہ ہے و انا، درود شریف پڑھے اپنے جتنا ہو سکتا ہے، اور اپنے دل کو گرم رکھے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اگلا جمعہ انشاءاللہ یہاں نہیں ہوگا، وہ جامعۃ الامام محمدی سہاک میں ہوگا، تو آپ وہاں پر جمعہ پڑھنے کے لیے آئیں، کیونکہ ہمارا اجتماع وہاں پر ہونا ہے دو روزہ، جو ظہر کی نماز کے وقت 1 بجے کے قریب جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی یا 12:30-1 بجے کے قریب ہمارا ختم ہو جائے گا اتوار کے روز، تو وہ شروع بھی ہو رہا ہے 12 بجے جمعے والے دن، جمعہ ہفتہ اور اتوار کو 12 بجے ختم ہو جائے گا. یہ میں اجتماع گرمیوں میں دانستہ اس لیے رکھتا ہوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گرمیوں میں جو سفر کیا وہ تبوک کا کیا، اور اس میں منافقین کھل کے سامنے آ گئے نبی علیہ السلام کے، تو یہ میں ایک لازمی رکھتا ہوں، باقی 3 تو ٹھنڈ میں رکھتا ہوں، معتدل موسم میں، یہ میں ایک رکھتا ہوں، پتہ چل جائے کہ کتنے کے لوگ، یہ میں ایک لشکر حسینی تیار کر رہا ہوں، اس میں ابھی تک پراپر جو ہے نا 15-20 بندے ہی ہیں میرے پاس، 100-150 کے قریب، لیکن میں ان میں سے بھی کسی کو تسلیم نہیں کرتا، کیونکہ میں دیا بجا کے دیکھتا رہتا ہوں، وہ کوئی نہ کوئی کسی کا ہاتھ پکڑ کے چلا جاتا ہے، پھر مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ایسا بندہ ہے، اس کا یقین نہیں کرنا چاہیے. تو یہ ہم نے نا اس میں گروپ میں دے دیا ہے، وہاں بار کوڈ بھی لگایا ہوا ہے اس نے، اور وہاں پہ وہ لوکیشن بھی ڈالی ہوئی ہے تاکہ کسی کو آنے میں مسئلہ نہ ہو، اس لیے اس کی کوئی رجسٹریشن پہلے کرائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کتنے بندے آ رہے ہیں. وجہ اس کی ہوتی بستر اور کھانا، یہ 2 چیزوں کا میں نے انتظام کرنا ہوتا ہے، یہ میرے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہے، اور جب وہ کچھ بندے اپنی مرضی سے اس میں آ جاتے ہیں تو پھر وہ آپ، میں تو مروتاً کھانا ان کے سامنے رکھوں گا، مگر وہ کھانا کسی اور کا ہوتا ہے جو یہ کھا جاتا ہے. اب وہاں آ کر کوئی کہ نہیں نہیں میں نے نہیں کھانا، نہیں نہیں میں نے نہیں کھانا، پھر کھانے کا ٹائم ہے، کھاؤ، فراڈ لگاتے ہیں. نبی علیہ السلام نے کہا بھوک لگی تو کھا، جائے اگلے نے رکھا تیرے گئے، جھوٹ بولنا، کھانا اور بھوک، نبی نے کہا دونوں کو اکٹھا نہ کرو، بھوک اور جھوٹ سچ کھانے اکٹھا نہ کرو. انہوں نے کہا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ فرمایا بھوک لگی ہے، بندے نے رکھا ہے، وہ کہتا کھائے، نہیں نہیں بس آپ کھائے، میں تو الحمدللہ کھا، دل چاہ رہا ہے، اندر دل چاہ رہا ہے، اور کون بندہ ہے جو پکی ہوئی بریانی کو نہ کر رہا ہے، بھئی کھاؤ، اس نے رکھا ہے. لیکن اگر ہمارے پاس کھانے کی کمی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے مطابق اگر آپ آئیں گے تو مجھے خوشی ہوگی، اس لیے ہم نے وہاں اپنے، تو آپ مجھے بتائیں گے، اللہ کے فضل سے ایسا کچھ نہیں ہے، میں اپنے طلبہ کو کھلا بھی سکتا ہوں، پلا بھی سکتا ہوں، رہائشیں بھی دے سکتا ہوں، 2-3-4-500 بھی آ جائے تو کوئی، میرا کیا ہے، میں اس بادشاہ کا غلام ہوں، میں تو ادھر کہہ دیتا ہوں یا اللہ کوئی انتظام فرما دے، بادشاہ کہتا ہے ہو جائے گا تمہارا انتظام، میرا کام کرے تمہارا انتظام ہو جائے گا. لیکن غیرت اور شرم دلانے کے لیے میں تھوڑا سا کبھی کبھی کہتا ہوں کہ ذمہ داری اپنی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. آپ آتے ہیں اس مرکز میں، مستفید ہوتے ہیں، جاتے وقت نگاہ دیکھ کر جایا کریں سارے مرکز کو اینڈ تک، کہ اس میں کسی چیز کی کمی تو نہیں،
हम जाते हैं वहां पे, ये हमारा घर आबाद रहे, ये हक का एक मनारा है पूरे शहर में, क्या पूरे मुल्क में, अब एक मैं हूँ, पहले पूरे मुल्क में एक मौलाना इसहाक होते थे, अब मैं मौलाना इसहाक तो हूँ नहीं, चलो उनका छोटा सा चिराग जला के तो रखा हुआ है ना किसी तरीके से। तो ये बात यह है कि आप अपनी कुछ जिम्मेदारियाँ देखा करें, जो दीन की कोई जिम्मेदारी ना निभा रहा वो दुनिया में मुझसे जहन्नम की बशारत ले ले। दीन को गालब करने वाली, ये नहीं कि वो कहता मैं मस्जिद विच फटियां रखाती हैं, मैं आ रखाता कुरान जी, वो कहे ओ के कहड़ा किसी ने पढ़ना कुरान जी, हरम शरीफ में कुरान रख रहे लोग, कैसा दिमाग खराब है, उत्थे अगे इन्ने पे हो कोई नहीं पढ़न दिया, लोग उठ के लोग फिल्मा बना रहे हैं, तस्वीर खिंच रहे हैं, कुरान मजीद पढ़ा हुआ है, अजान का जवाब कोई नहीं दे रहा, अजान होते हरम दी मैं आवाज रिकॉर्ड करनी है, क्या हो रहा है, आपका तो मरकज सारा बर्बाद हो गया, तो आपने तो होना ही है। इसलिए ये जो कुरान रखाने, ये इसलिए आप रखाते हैं कि ये आपको काफरों से आपने लिया है, दीन को कायम करने के लिए जो काम किया जाना चाहिए वो नहीं आप करते। ऐसा बहुत बड़ा आलिम तैयार करे कि जो जी उसकी मदद करे पैसों से, हर है एक ही चीज़ है, पैसे ही शक्ल है, बाकी वो खुद इस्तेमाल करेगा, वो पैसे उस आलम दीन तैयार, ये नहीं शेखुल हदीस मदरसों को ना दें, बंदा जो तैयार हो रहा है उसको दें, मदरसों में तो बहुत पहुंच रहा है, वहां तो जो सूद का माल, शेखों का माल, ये बड़े बड़ी जगह वो भेज देते हैं मदरसों में अपनी जकात खा के वो किताबें लिख देते हैं, ठीक है ना, जकात खाते हैं बड़े आराम से किताबें लिख देते हैं, और किताबें फिर आपका तबाही फेरती फिरती, वो जी उसे 100 किताबें लिखी, उसे PhD कर ली, उसे फलाना कर लिया, तू मुतासर हुंदा होएगा किताबों तो, मैं तो किताब किसी तो मुतासर नहीं हुंदा, जेड़ा कुरान तो मुतासर नहीं, किसी तो भी मुतासर नहीं, समझाई जाए मुझे, आप पढ़ाई जाए मुझे, बताई जाए, आके मेरी मिन्नतें करे, हाथ जोड़े ऐसे कर, मेरे इधर से मेरी आती थी कान में दो भी बांध रखे, मुझे पता है मुझे जाहिल समझाने आया, मैं जी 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 करके उसको दुआएं देके भेज देता हूँ, जा दफा हो जा, तेरे काले करतूता था, मैंने पता तू दीन च कोई मुआवनत नहीं कर सकता, सीधी बात है, दीन को गालिब करने वाला हुसैनी लश्कर है, गालिब बार कर वो है, ये शिया गालिब नहीं कर रहे इसलिए इनके खिलाफ, ठीक है ना जी, इमाम हुसैन का ये भी हुसैनियत को जिंदा रखा हुआ है, खालिद मुझे कह रहा था, मैं कहा चुप कर जा, थी जबान बंद कर ला, 10 मुहर्रम को से इमाम हुसैन को सबीलों की, ताजियों की, अलमों की, घोड़ों की जरूरत नहीं, मातम की जरूरत नहीं, उसके अंदर अपनी इतनी जान है कि 350 साल तक ये रस्में नहीं हुई तो वो कैसे आ गया इधर तक, करबला के वीराने में मारा गया, लेकिन करबला से उठ के वो बाहर आ गया, कोई रिकॉर्डिंग नहीं हुई, ये कहते हैं कोई सही रिवायत ही नहीं उनकी, तो मैंने कहा यही तो हम पूछते हैं कि रसुल्ला का पुत्र मारा गया तो क्यों नहीं सही रिवायत, यजीद को चाहिए था ये सारी तारीख लिखवाता, भाई मैंने भी कत्ल किया, सारे मौरखीन लिखे कि अन यजीद बिन मुआविया, तुम उस वक्त लिखते शेखुल हदीस अन हद्दा साना शेखुल हदीस जामिया सल्फिया, वो तारीख लिखवाता भी मैंने नहीं किया ये काम, ये मेरे जिम्मे कोई बंदा ना लगाए, ये मेरे करिंदे, मैं उनको खुद ही देख लेता हूं, उसका काम था, किताबें तुमने लिखानी थी, हमने लिखानी थी, जो लिखी नहीं गई वो यही बात बताती कि लिखी जो लिखता था या बोलता था खत्म कर दिया जाता, हुकूमत उड़ा देती थी उन सबको कि तुम्हारा क्या हक है कि तुम बोलो, और वो तारीख है पूरी लिखी हुई और असनाद के साथ आई हुई है। इसलिए ये जो मैं कहता हूं ना कि ये जब आया माहे मुहर्रम तो खुल गया सब पर कि हमारे मुल्क में कितने यजीद रहते हैं, समझ गए ना, ये इसलिए मैंने ये शेर शुरू में पढ़ा है। तो ये अल्लाह ताला भाई वो इस दीन को गालिब करने का सोची, ये मैं जो कर रहा हूँ ये सिर्फ दीन के गलबे के लिए है कि कोई ऐसे बंदे तज़किया नफ्स वाले आ जाएं जो अपनी औलादों को दीन बताते चले जाएँ, दारुसलाम बने, वहाँ पर लोग बैठें, गैस बिजली के बिलों से हम बाहर निकलें, छोटा सा अपना खाना खा के ज़िंदगी गुजार के, अपने अल्लाह और उसके रसूल की ज़िंदगी गुजार के, कम से कम कुछ नहीं करेंगे, शेब भी अभी तालब काट के मर जाएंगे, सुरखरू तो हो जाएंगे। बाद में मुझे एक आदमी कहता अगर हमारी नस्लें वो बर्बाद कर दें, तो मैंने कहा वो नस्लों का हिसाब अलग हो जाएगा, हमें हमारा हिसाब अलग हो जाएगा, मेरी तरफ से वो बेच दें, शराब खाना वहाँ पर बना दें, मैंने मेरा क्या है, जब मैं चला ही जन्नत में जाना है तो मैं उदा की करना फिर, ठीक है। तो आप सब वहाँ पर पहुँच जाए, और कोई बात रह तो नहीं गई, ये मैंने एक बता दिया, जुमा आप इंशाल्लाह वहाँ पहुँचें,
तो 12:30 इंशाल्लाह वो जुमा शुरू, क्योंकि वो गर्मी होगी तो पहले ही हम कर देंगे, तो आप पहले ही आ जाएं सारे वहाँ पे, तो छोटा सा जुमा होगा, अल्लाह ताला खैर करे पहुँचे वहाँ पे, जैसे तैसे यहाँ पहुँचे वैसे तैसे वहाँ पहुँचे, अल्लाह ताला कबूल फरमाने वाला है इंशाल्लाह। मैं आपका गर्मी जो है मैंने भी उधर ही रहना है, मैं तो बगैर पंखे के वहाँ पर बैठा रहता हूँ नीचे, करबला की गर्मी किस तरह बर्दाश्त होगी अगर ये गर्मी नहीं, ठीक है ना। तो कुछ देर हुलिया तो बनाएं, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्म अशफि कुल्ला मरीज, अल्लाहुम्म रुद्द कुल्ला गरीब, अल्लाहुम्म अक्स ज़ैना कुल्ला मदीन, अल्लाहुम्म अस्लिह कुल्ला फासिम मिन उमूरिल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्म अग़फिर लिल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहया मिनहुम वल अमवात, अल्लाहुम्म अंसुर अल इस्लाम वल मुस्लिमीन वाख़ज़ुल अल कुफ्र वल मुशरिकीन, अल्लाहुम्म अंसुर मन नसरा दीन मुहम्मद वाख़ज़ुल मन ख़ज़ल दीन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इन्ना अल्लाहा यामुरु बिल अदल वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाई वल मुनकर वल बग़्य यज़िकुम लअल्लकुम तज़क्करून। सफ़े सीधी फरमाएं।